going to be a very interesting session, because we definitely get to know about the that particular language which is being used and which is being, you know, demanded in the industries as well. So I would like to welcome our brightest alumni, Mr. Vikas Tiwari, and I would like to hand over the mic to Mr. Ritvik Voleti, our student coordinator, for having some words for the sir. Thank you, Lakshita ma'am. Good morning, everyone. Before beginning the session, I would like to quote Miss Nora Roberts: "If you don't go after what you want, you'll never have it. If you don't ask, the answer is always no. If you don't step forward, you'll always be in the same place." I hope that we'll have an interactive audience in the session. Thank you for joining this webinar on Learn to Code with Python. Today, we will continue this weekly ISE series with an interactive session with Mr. Vikas Tiwari. Mr. Vikas Tiwari at present is working as a software engineer at MakeMyTrip. Something to galvanize us even more is the fact that he is a BTech CSE 2015-19 batch alumni and presents us with his success story. His current job is to migrate log environment from STDIO to Scalar and upgrade Django and MySQL components. Apart from that, he is also fixing and writing unit tests for voucher components and making alert notifier systems for the expired vouchers. He has started his young and bright career as an intern data analyst at IMD Delhi, where he was making crawlers to crawl data based on certain conditions and implemented logic for date formatting and parsing. He had gained invaluable exposure from the two internships he completed that made him industry ready. Apart from completion of his internship, he began his new chapter as an associate engineer at Nagarro and implemented basic DSA in Java, making algorithms for movement decision using image processing techniques. His area of focus is Python, Java, HTML, CSS, Django, JavaScript, and MySQL. He even secured priceless certificates in courses like Introduction to Git and GitHub, Docker's Essential for Python Developers, and Django for Everybody specialization course. Besides his technical prowess, he is having a plethora of soft skills like planning and implementing Python code, excellent communicational skills, managerial and organizational skills, and has even mastered many databases. He always showcased his all-round abilities and participated in many competitions in competitive coding as well. He's a sincere, determined, and a hard-working person, and has always been an open-hearted human being who never hesitated in guiding his friends and juniors. Above all, he's an amazing ambassador for our college who instills his constant lifelong quest for learning as a programmer and as a human being. Now, I would like to request Mr. Vikas Tiwari, sir, to share his motivational story. Yeah, thanks, Ritvik. Thanks, Lakshita ma'am, for such a warm welcome. And before we could move forward, like, I would like to know, is there any guy or person who don't understand Hindi? Because, like, I would like to continue my talk in Hindi, so there isn't any filter in my thought process. So, like, is there anyone who don't understand Hindi, so I have to continue in English, or is it fine with Hindi with everyone? I think it's totally fine, whatever the language you will be using. Uh-huh. These are the people who understand each and every language, I think, because they are on that particular platform. So yeah, it is totally cool. Yeah, that's cool. So तो ऋतिक ने तो काफी कुछ बता दिया, इतना तो मैं खुद भी यानी मैंने इतना कुछ किया हो, बट ठीक है, काफी लिंक्डइन पे अच्छी से रिसर्च की है इन्होंने. And yeah, he pointed out exactly the things that I have done, I did in the past, and currently I'm doing at MakeMyTrip. So that's good. So we will start with the webinar, and like I would like to share. So first of all, I'd like to make it clear, based on the topic Learn to Code with Python, हम यहाँ Python नहीं सीखने वाले आज. पहली तो we gonna share कि Python के use क्या हैं, अभी currently market में Python का importance क्या चल रहा है, और मैं as a like being a college student कैसे Python industry में enter किया. तो I guess most of you guys who is in the like third year or fourth year of college wanted just to get into data science, since this is a 21st sexiest job of this century, right? But
जितना होता है ना दूर से जो अच्छा दिखता है, जो यानी कि पास से भी अच्छा हो, राइट? तो वो कुछ वैसा सीन है विच आई विल कम टू लेटर व्हेन आई विल बी एक्सप्लेनिंग माय स्लाइड. सो शैल आई शेयर माय स्क्रीन एंड गो अहेड विद द प्रेजेंटेशन, लक्षिता मैम? या यू कैन श्योर. लाइक आई कैन सी दैट फ्यू मोर पीपल्स आर कीप ऑन जॉइनिंग, सो लाइक शुड वी वेट फॉर टू मोर थ्री मिनट्स और शैल वी स्टार्ट? नो यू कैन स्टार्ट, दे विल जॉइन इवेंचुअली. चल ठीक, लेट मी इफ यू कैन सी द स्क्रीन राइट. Yes, it is visible. Yes, sir, your screen is visible. Sure, take. So, let's present it. So, hi guys. This is our topic for today. Learn to code with Python. And I'm going to be a speaker for the next few hours, which is Vikas Tiwari. And our agenda will be this. So, first I'm going to explain about myself. Then we will, then I'll be explaining why I chose Python in the first place. There are a plethora of languages available in the market, right? But why did I go specifically for this particular language? Then what are the applications that I have? And what is the importance of DSA for our software engineering career? Then I have worked around three major organizations after I graduated from college, which is Nagaro. Then there is a startup called Inifulab. And currently I'm working at MakeMatter. So I'll be sharing what I did over there and what I'm doing at MakeMatter right now. And one most of the things that you all guys want to know is how I got the offer from MIT, right? So I'll be sharing that at the end. So first thing would be about me, right? So I have मेरे पास 2 साल का experience है यार. तो मैं अभी currently MakeMatter पे काम कर रहा हूँ. और इससे पहले मैंने Nagaro में काम किया है around for a period of 9 months. And after that I joined a startup called Inifulab. ठीक है. So I love to work in Python mostly. And the reason for that is since second year of my college, I learned C++ in my 11-12, but when I started doing coding after joining the college, right? So then I felt that there's a lot of syntax and there's a lot of rules that I need to understand and memorize in order to get the things done. Then while doing the research, mujhe Python ke bare mein pata chala ki Python ka koi cheez hoti hai, and it is very easy to understand the syntax and aapko zyada kuch yaad karne ki zarurat nahi hoti. You just have to come with your logic and you can write your code within 2 or 3 lines. So jo common chalta hai apne market mein ki agar tumhe C mein likhni hai ya Java mein likhni hai ya print hello world bhi likhna hai, so you have to write at least 5 or 6 lines, right? Jahan pe Python mein aapka single line mein kaam ho jata hai. So that is a basic example that I can give you. Then habit maine develop ki hai after for past 1.5 years, ki no matter what is happening with my life or job, दिन का एक DSA का क्वेश्चन तो करना ही करना है हर हालत में. एंड करेंटली माय दैट प्लेटफॉर्म इज LeetCode, सो आई प्रेफर LeetCode. एंड वहाँ पे जाके एक क्वेश्चन दिन का मैं करता हूँ. फिर द वन थिंग दैट आई फील आई विल बी द रीज़न आई कैन शेयर माय एक्सपीरियंस विद यू एंड मे बी हेल्प यू आउट विद सम टिप्स इज दैट आई गेव 50+ इंटरव्यूज टू डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस सिंस माई कॉलेजेस. So which is kind of big number. If you don't know, interview, offer interviews lena hi bahut mushkil hai yaar. Being there are so much opportunities over there, right? But aapne resume upload karna aur hello Ritik, everything is fine, right? Yeah, everything is fine. Yes, yeah. Sir, that sound is of sir people joining, sir. Achha. I think what is happening? Cool. No. So that is the reason I believe ki I should share my tips, the hardships that I face while getting the offers and while getting to the interviews. That may be helpful for you guys, which you can maybe use as soon as possible. So moving forward. So why did I choose Python, right? Matlab aap log ka bhi obviously sawal hoga ki bhai aap to Python padha rahe ho, but main Python kyun padhu, hai na? तो भाई आप लोग की तरह भी मैंने भी जब थर्ड ईयर में आया था तो हमें भी सुनने में आया था मार्केट में कि भाई डेटा साइंटिस्ट का कुछ है और काफ़ी चल रहा है, बहुत ही अच्छे पैसे दे रहे हैं, अंधाधुन पैसे दे रहे हैं लोगों को, हमें भी चाहिए. तो पता चला कि अच्छा डेटा साइंटिस्ट बनना है तो उसके लिए पाइथन सीखनी पड़ती है, स्टैटिस्टिक्स सीखनी पड़ती है, मशीन लर्निंग सीखनी पड़ती है. तो ऐसा बिगनर पहला से पाइथन पढ़ना पड़ता है, तो पाइथन पढ़ा. फिर इन द मीनवाइल मल्टीपल अदर थिंग्स हैपेंड, जॉब्स आ गए, प्लेसमेंट्स आ गए, तो फिर पाइथन और डेटा साइंस को थोड़ा साइड में किया.
फिर इंटरव्यूज के पर्सपेक्टिव से हिसाब से प्रिपेयर करना शुरू कर दिया, लाइक एप्टीट्यूड वगैरह, डीएसए हो गया आपका, फिर कम्युनिकेशन स्किल्स, बिहेवियर स्किल्स, उन सब पे फोकस करना हमने शुरू कर दिया. देन नगारो केम इनटू द पिक्चर. तो वहाँ पे ज्वाइन करने के बाद आई ज्वाइन एज अ जावा ट्रेनी, बट इट डिडंट फील गुड. कि मतलब नहीं यार ये तो नहीं करना है मेरे को, मेरे को जावा डेवलपर नहीं बनना है, मेरे को जाना है डेटा साइंटिस्ट में. ठीक है, तो फिर मैंने ऑफलाइन अपना खुद से पढ़ना शुरू किया, लाइक कोर्सेरा इज दैट, डेटा कैंपस दैट. तो जितने भी ऑफलाइन सोर्सेस हो सकते हैं, लाइक एनीथिंग यू गैट थिंक ऑफ मोस्टली देर कैन बी टूअर्स डेटा साइंस मीडियम, जितने भी ब्लॉग्स, जितने भी यूट्यूब वीडियोज, मतलब जितना भी हो सकता है मुझसे, मैंने सारे ट्राई किए. एंड इन द एंड आफ्टर अ पीरियड ऑफ लाइक इन नवंबर 2019 आई वॉज एबल टू क्रैक अ डेटा साइंटिस्ट जॉब एट अ स्टार्टअप. मतलब विच इज अ वेरी सेम थिंग, क्योंकि फ्रेशर्स को डेटा साइंटिस्ट का जॉब तो देते ही नहीं है अभी. लकीली नाउ इंडस्ट्री इज रिकॉग्नाइजिंग द टैलेंट एंड दे आर प्रोवाइडिंग सच अपॉर्चुनिटीज फॉर फ्रेशर्स एज वेल. टू ईयर्स बैक फ्रेशर्स को कोई ट्राई ही नहीं करना चाहिए, बिकॉज डेटा साइंटिस्ट इज सच अ थिंग ना, कि इट इम्पैक्ट्स यूर ऑर्गेनाइजेशन अ लॉट, because they are gonna pay you and they expect results from you. ठीक है, और data scientist का काम ही यही होता है कि वो data से insights generate करे. And being a fresher, you can't just बिना domain expertise के कि आपकी company क्या काम करती है और उस insights से आप कैसे company को revenue ला के दे सकते हो. You will not be helpful to the company, right? You will not be helpful to the organization. So that's what happened. But data scientist का offer तो मिला, but as I thought कि मतलब मैं fresher हूँ, मेरे को तो बस basics पता है, मैं एक्चुअल काम तो मेरे को आता नहीं है अभी. और आई वॉज प्रीटी श्योर कि जो हम पढ़ते हैं, लाइक जो कॉलेज में पढ़ते हैं, एज इट इज काम नहीं होता. अगर आपको लग रहा है कि आपने लिंक लिस्ट रिवर्स करना सीख लिया, ट्री ट्रैवर्सल करना सीख लिया, तो ऑफिस में भी जाके वही करेंगे. तो यू आर अ वेरी इन वेरी बिग मिथ बड़ी, बदलना पड़ेगा उसको. ऐसा नहीं होता वहाँ पे, आपको ट्रीज को, लिंक लिस्ट को रिवर्स करना नहीं बोलेंगे, वहाँ पे कुछ अलग ही होता है. बट हाँ, इफ यू लर्न दैट थिंग्स, इफ लर्न दैट बेसिक, दैट गोना डेफिनेटली हेल्प यू इन द जॉब. मतलब आपको एकदम माइनस है, जैसे हम मैथ में पढ़ते थे, राइट, ए प्लस बी होल स्क्वायर का फॉर्मूला पढ़ लिया, अब लगेगा कि यही, अब बस ये तो पढ़ लिया, अब तो सारा मैथ ही क्लियर हो जाएगा. पर ऐसा नहीं होता, कहीं किसी प्रॉब्लम में बहुत एक छोटी सी लाइन में आ जाएगा. वैसा ही होता है कि आप जॉब कर रहे हो, कहीं किसी दिन एक मिनट या दो मिनट के लिए आपने जो पढ़ रखा हो कॉलेज टाइम पे या अपने सेल्फ लर्निंग पे, वो काम आ जाता है. तो फिर लगा कि डेटा साइंटिस्ट में मेरे को उतना इंटरेस्ट नहीं रहा. फिर आफ्टर देन आई क्रैक द जॉब ऑफर, कि मुझे लगा कि नहीं यार इसमें नहीं जाना मेरे को. Then I like diverged or pivoted my career to Python developer. कि Python developer की कोई चीज़ होती है उसमें जाएंगे, क्योंकि Python में तो अपने को मज़ा आता है ना. तो Python developer की तरफ focus करना शुरू कर दिया. Then once my like journey with Nagaro ended, so I started looking out. Then I found a startup called Ineful Apps, जिनको Python developer की requirement थी, and which pretty much aligned with the skills that I had at that point of time. मैंने crawling कर रखी थी internships में. मैंने पाइथन के कॉफी मॉड्यूल्स पे काम करा था, लाइक सेलेनियम वॉज दैट, BS4 वॉज दैट, नंपाई वॉज दैट, पांडास वॉज दैट. पांडास काफ़ी अच्छी लाइब्रेरी है, डेटा एनालिसिस स्किल्स होती है, तो उसमें मैंने काफ़ी एक्सटेंसिवली काम करा रखा था वाइल डूइंग द इंटर्नशिप. तो Ineful Apps हैड द रिक्वायरमेंट ऑफ पाइथन डेवलपर विद दैट स्पेसिफिक स्किल सेट, सो आई जॉइन दैट. ठीक है, एंड वन ऑफ द मोस्ट लाइक द रीजन दैट आई फील कि मैंने पाइथन क्यों चूज किया, कि आई बिलीव पाइथन से आप कुछ भी कर सकते हो यार. इतनी बड़ी कम्युनिटी सपोर्ट है पाइथन की, कि यू कैन डू डेवॉप्स, यू कैन डू डेवलपमेंट, यू कैन डू मशीन लर्निंग, यू कैन डू AI, डेटा साइंटिस्ट हुआ, डेटा एनालिसिस हुआ, डेटा इंजीनियरिंग हुआ, मतलब यू कैन थिंक ऑफ एनीथिंग. देयर मस्ट बी मोस्ट प्रोबेबली 99% चांसेस देयर कि कोई ऐसा वे होगा या कोई ऐसा मॉड्यूल होगा जो पाइथन में ऑलरेडी इंप्लीमेंटेड है. यू जस्ट हैव टू गो एंड लुक थ्रू द डॉक्यूमेंटेशन एंड फिगर आउट हाउ यू गोना यूज इट. दैट्स इट. मतलब रिसेंटली आई केम टू नो अबाउट AWS लाइक पास्ट वीक ओनली, एंड you won't believe, but within a day I was able to do the task just because I knew Python already. मेरे को API understand करने में, मेरे को code understand करने में hardly 30 minutes लगे. That's it. So that is the reason I believe I choose Python moving forward. Major applications क्या हैं? तो जैसे कि मैंने अभी cover किया, तो data scientist is there. मतलब these are the top fields that are currently in the market. मतलब data scientist तो obviously है कि हर किसी को चाहिए. पर वही बता, अब थोड़ा quality बढ़ गया है और क्वांटिटी बढ़ गया और क्वालिटी घट गया है. बहुत कम लोगों को अच्छे से आता है ऑलमोस्ट बेसिक सभी को पता है. सभी ने सेंटीमेंट एनालिसिस और टाइटेनिक प्रेडिक्शन वगैरह कर रखे हैं, बट उसका यूटिलाइजेशन कैसे करना है रियल लाइफ प्रोजेक्ट में, दैट इज स्टिल मिसिंग. सो लॉट ऑफ पीपल नीड टू वर्क ऑन दैट, तभी उस पर कुछ हो पाएगा. मशीन लर्निंग AI इज गुड, बट अ वेरी वेरी बिग मिथ इज दैट कि सबको लगता है कि भाई मॉडल डॉट फिट कर दिया, मॉडल डॉट प्रेडिक्ट कर दिया, अपना काम हो गया.
इतना इजी नहीं होता है. उससे पहले फिश एंडिंग होती है, डेटा एंडिंग इसके सप्लाई करनी होती है, डेटा क्लीनिंग करना पड़ता है, लॉट ऑफ थिंग्स. डोमेन नॉलेज वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस टू फील्ड्स, डेटा साइंस, मशीन लर्निंग एंड एआई. जब तक आपको डोमेन नॉलेज नहीं होगा, बाय रेफरिंग टू डोमेन नॉलेज व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट, लेट्स से अगर आप हेल्थ केयर इंडस्ट्री में काम कर रहे हो तो आपको हेल्थ केयर के बारे में कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए कि ये मेडिसिन क्या करती हैं और फिर इनका कैसे अलाइन करना है. अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई डायबिटीज के पेशेंट को तुम पैरासिटामोल दे रहे हो, राइट, तो वो बिल्कुल ही मिसमैच हो जाएगा. तो थोड़ा डोमेन एक्सपर्टीज भी लगता है उसमें. फिर वेब डेवलपमेंट इज दैट, इट इज वन ऑफ द कूलेस्ट थिंग गोइंग ऑन राइट नाउ. सभी को एपीआई चाहिए एंड पाइथन बीइंग द लैंग्वेज इजी टू गेट द थिंग्स डन, राइट. मतलब अगर आपको तुरंत किसी चीज को सेटअप करना है तो यू कैन गो विद पाइथन. मतलब आपका डेव एफर्ट बहुत ही कम लगेगा, बहुत जल्दी आपका स्ट्रक्चर रेडी हो जाता है एंड यू कैन जस्ट प्रोसीड विद योर प्रोडक्ट. तो वेब डेवलपमेंट में जैंगो एंड फ्लास्क के साथ टू मेजर फ्रेमवर्क्स दैट इज करंटली रनिंग, तो वो दोनों काफी चल रहे हैं. देन ऑब्वियसली एज़ आई मेंशन, तो पाइथन इज बीइंग एन इंटरप्रेटेड लैंग्वेज, आई गेस मोस्ट ऑफ यू नो, एंड इफ यू डोंट नो, पाइथन इज एन इंटरप्रेटेड लैंग्वेज जो कंपाइलर से काफी डिफरेंट होता है. तो स्क्रिप्टिंग के लिए भी यूज करते हैं. बाय स्क्रिप्टिंग व्हाट आई मीन, कि जैसे शेल स्क्रिप्ट चलाते हैं, राइट, कि मेरे को किसी सर्वर से कम्युनिकेट करना है, मेरे पास अपनी वीएम पड़ी है, मेरे को किसी सर्वर से कम्युनिकेट करना है, तो उस तरीके की चीजें करने के लिए भी यूज होता है. डेवऑप्स वाले भी काफी लेवल तक पाइथन को यूज करते हैं फॉर स्क्रिप्टिंग पर्पसेस. जैसे कि व्हाट आई कैन से, लेट्स से आई कैन क्रिएट एन ऑटोमेटेड मेल सेंडिंग बॉट. अगर मेरे को रेगुलरली मेल करना है, अगर मुझे 100 लोगों को मेल करना है, तो आई कैंट जस्ट कीप ऑन राइटिंग मेल ईच एंड एवरी टाइम, राइट. सो आई कैन क्रिएट एन स्क्रिप्ट वेयर आई विल जस्ट इंजेस्ट अ लिस्ट ऑफ मेल आईडीज इनटू अ फाइल एंड इट विल डू द जॉब. सब कुछ सेम कंटेंट पास हो जाएगा, ठीक है. देन वेब स्क्रैपिंग इज दैट, काफी लो लेवल का जॉब है, बट या इट्स प्रीटी मच कूल. इसमें भी काफी कुछ लर्निंग होती है, मल्टी थ्रेडिंग वगैरह काफी लेवल तक यूज होता है. तो वेब स्क्रैपिंग अगर किसी को नहीं पता, तो बेसिकली डेटा स्क्रैप करना होता है. जो भी यूआरएल्स होती हैं, जो भी वेबसाइट्स हैं ऑलरेडी बनी बनाई, वहां से डेटा स्क्रैप करके आपको अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए यूज करना होता है. तो व्हेन आई वाज इन माय लाइक फाइनल ईयर ऑफ कॉलेज, आई जॉइंड अ स्टार्टअप कॉल्ड फाइबरबॉक्स, सो वेयर आई गॉट इंट्रोड्यूस्ड टू दिस थिंग कॉल्ड वेब स्क्रैपिंग. सो आई वाज सपोज्ड टू एक्सट्रैक्ट न्यूज डेटा फ्रॉम वेरियस न्यूज वेबसाइट. तो जो टॉप 10 न्यूज वेबसाइट्स हैं करेंटली इंडिया में, उनकी साइट्स को एक्सट्रैक्ट करता था मैं, और उनकी टाइटल को और उनके कंटेंट को एक्सट्रैक्ट करके एक एक्सेल फाइल में स्टोर करता था. देयर इज अ कैच कि आई जस्ट हैव टू एक्सट्रैक्ट द पर्टिकुलर साइट व्हिच हैज अ कीवर्ड गिवन बाय द यूजर एंड इट मस्ट बी विद इन द स्पेसिफिक डेट. तो ऐसा नहीं कि कभी भी डाल रखा है उसी को उठा रहे हैं. हमें कंडीशन भी चेक करनी होती थी कि मतलब अगर मैंने बोला कि जैन 2021 टू फेब 2021 के बीच में जितने न्यूज वेबसाइट आए हैं उन्हीं को एक्सट्रैक्ट करना है. सो आई वॉज डूइंग दैट थिंग. देन ईटीएल पाइपलाइंस वॉज देयर. तो ये बहुत कम ऑर्गेनाइजेशन इस पर काम कर रही हैं ईटीएल पाइपलाइंस पे, बट या दे आर प्रीटी मच कूल. मतलब आपको सब चीज़ एकदम स्क्रैच से पता चलता है. यू डोंट यूज एनी काइंड ऑफ फ्रेमवर्क एंड ऑल, आप सब खुद ही बनाते हो, आप अपने खुद ही एक्सैक्ट. एक ईटीएल एक अपना ही फ्रेमवर्क है, राइट. तो व्हेन आई जॉइन इन ए फुल वेबसाइट, तो वहाँ पे ईटीएल फ्रेमवर्क ही हम बनाते थे. तो वी यूज टू गेट वेरियस काइंड ऑफ फाइल्स एंड उसको रीड करके उसमें से डेटा एक्सट्रैक्ट करके फिर उसमें एनएलपी ऑपरेशन लगा के ट्रांसफॉर्मेशन अप्लाई करके हम उसको दो अलग डेटाबेसेस से कॉल्ड न्यूफोज एंड एलास्टिकसर्च उनमें अपलोड करते थे. देन द गवर्नमेंट पीपल कैन सी एंड जनरेट इनसाइट्स आउट ऑफ इट. सो दैट व्हाट आई डिड इट इन इट्स लैब्स. सो आई होप यू कैन लाइक प्रीटी मच गॉट द आइडिया. एंड बाय द वे लाइक ऋत्विक, इफ एनीवन हैज डाउट इन द स्लाइड्स दे कैन आस्क एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. लाइक आई डोंट वांट टू गैदर ऑल द डाउट्स फॉर द एंड, क्योंकि वी आर बाउंड ह्यूमन बींग्स, राइट, वी आर बाउंड टू फॉरगेट फ्यू थिंग्स. तो अगर आपको कोई भी डाउट आ रही है, तो व्हेन आई कंप्लीट द स्लाइड आई विल आस्क यू वेदर यू हैव एनी डाउट और नॉट. सो यू कैन जस्ट शूट योर क्वेश्चंस एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. विल दैट वर्क? ऋत्विक, अबे यार, हेलो. हां जी बताइए. यस सर, यू हर्ड मी व्हाट आई सेड? यस यस. Yeah, so guys, do you have any doubts at this point of time? Anything related to this slide? I think we will take all the questions at the end of this session. Okay. ठीक है. Yeah, sure. Sir. Yeah, sure, sure. So moving forward. Yeah, you are audible. That's right. Yeah, sir. So basically, there was some connection issue. I had a question, sir, that regarding data science. Sir,
I think there is a as you said, sir, a stereotype in two, three years ago that data scientist must have that exact professional knowledge at the start. Sir, is that stereotype changed or still it exists, sir, in the market, sir? Now after 2 years. After two years down the line, there are a lot of opportunities came into the picture. पहले उतने जॉब्स नहीं थे, अब काफी जूनियर डेटा साइंटिस्ट और स्पेशल लेवल के डेटा साइंटिस्ट को हायर किया जा रहा है जस्ट बिकॉज दे हैव दैट मच ऑफ कैपेबिलिटी, दे शो दैट मच ऑफ स्किल. उन्होंने दिखाया है कि हाँ मेरे को इतना कुछ आता है, मैंने आपकी जो भी स्किल्स है, बस डोमेन नॉलेज नहीं है ना, और वो तो मैं ज्वाइन करने के बाद ही ले सकता हूँ, ऐसे बिना ज्वाइन किए तो ले सकता नहीं हूँ मैं, राइट? मतलब कितना भी कर लोगे, वर्क एक्सपीरियंस इज समथिंग वेरी डिफरेंट. तो दे कम अप विद अवर ओन प्रोजेक्ट. तो अगर आपने काफी सारे प्रोजेक्ट से काम कर रखा है, बाई काफी सारे आई मीन एटलीस्ट 2 or 3, and it should be unique, right? मतलब सबकी तरह कॉपी नहीं कर रहे हो, you come up with your something on your own, and अगर आपने उस पर अपनी स्किल्स दिखाए कि हाँ मेरे को ये भी आता है, मैं डेटा साइंस की जो स्किल्स होते हैं, लाइक SQL हो गया, Python हो गया, R हो गया, then machine learning AI होगी, थोड़ी बहुत statistics हो गई, तो then they take chance on you. Okay sir, thank you. Alright, yeah. So my next thing that I want to discuss with you guys is importance of DSA. So DSA, so अच्छा सौरभ ने और यश ने काफी कुछ शेयर किया था इस पे, DSA पे. I hope you guys have taken that seriously. तो guys, DSA बहुत ज्यादा important है. मतलब अगर आपको IT करियर में रहना है और आगे बढ़ना है, तो बिना DSA के तो बहुत ही मुश्किल है. It's not like कि बिना DSA के कुछ नहीं होना है. There are a lot of organizations which don't judge you based on your DSA skill, but yeah, अगर 100% में 90% बात करो, तो 90% organizations को यही क्राइटेरिया है जो काफी सालों से फॉलो किया जा रहा है. तो नो मैटर वॉट, आप 5 years एक्सपीरियंस हो, आप 7 years एक्सपीरियंस हो, आप फ्रेशर हो, डजंट मैटर, यू हैव टू गो थ्रू सम राउंड्स. तो इनिशियली दे गोना गिव यू अ टास्क जिसमें 2 questions होंगे, प्रोग्रामिंग questions होंगे, एंड विच कैन बी सॉल्वेबल मोस्ट प्रोबली बाई DSA ओनली. मतलब आप कितने भी लॉजिकली स्ट्रांग हो, but there's few tools that you need to know to get it done, right? So basic DSA jo commonly puche jate hain kai sare organizations mein, yaar are hote hain strings, recursion, trees, ye bahut common hai, in pe questions aate hain jo puche jate hain. Some of the organizations go for DP, graph and heap as well, jaise ki make my trip mein interviews mein mere se DP pucha gaya tha, and Amazon mein heap pe questions aate hain. There are a lot of other organizations which goes for graph as well, बट वेरी लेस. मतलब ग्राफ में, ग्राफ एंड ट्रीज का यार DFS अगर आपने कर लिया है तो मोस्टली 90% क्वेश्चन कवर हो जाते हैं. तो दैट पेज मस्ट डस अ जॉब. तो अगर आप लाइक जस्ट फॉर क्लियरिंग द इंटरव्यू राउंड, DSA इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड ऑब्वियसली इफ यू डू वेल ऑन योर DSA स्किल्स, इट गोना हेल्प यू इन द जॉब एज वेल. तो आपको क्या होता है, एक प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेवलप हो जाती है. तो यू कैन जस्ट रीड अदर्स कोड, एंड यू कैन, इफ यू हिट विद अ प्रॉब्लम दैट इज टोटली न्यू टू यू, you can figure out various edge cases and you can like try to solve it on your own. Matlab thoda help ho jata hai, right? Then yeah, so next thing would be my life at Nagado. So what happened is the thing that I didn't mention in the slides and all, so I got my first job as a campus placement was at Webcool, but it had a bond. Then in September I got offer from QA Infotech. So I joined over there, but as the name suggests, like QA Infotech. So I got a testing job. Software engineering profile mein thi, but testing field mein thi. So wo bhi hame jama nahi ki like nahi yaar testing to nahi karni, mere ko tester nahi banna hai. I want to do code development work. So after working there for a period of 1.5 months, I left there. And when I was working over there in the month of Feb 2019, I was able to crack few other offers, and Nagado was one of them. So Nagado kafi नाम पे था कि हाँ MNC है, बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, एंड लाइक ऑफ कैंपस में 2 बार इसमें मेरा क्लियर नहीं होता, सेकंड और थर्ड राउंड. तो मेरे को था कि नहीं यार इसको तो क्लियर करना है मेरे को हर हालत में. तो फिर क्लियर लगा लो, देन इनका प्रोसेस ये होता है कि आपको हमने ऑफ कैंपस क्लियर था. मोस्ट ऑफ माई फ्रेंड्स जॉइन लाइक मी वॉज सर, तंजीम वॉज सर, एंड वेरियस अदर पीपल फ्रॉम KCC हैव जॉइन नगारो करेंटली एंड वर्किंग एट नगारो. सो वी जॉइन नगारो एज अ ट्रेनी. तो उनका 3 question देते हैं, they are DSA questions, programming questions, whatever you can say, aur unke basis pe they decide what tech stack dena give you. So when we were working, 3 tech stacks were there, C#, Java and ML. So
बेस्ड ऑन योर परफॉर्मेंस अगर 30 तीन क्वेश्चन है और तीनों में 10 के डेसेस हैं तो 30 डेसेस में आपके कितने डेसेस पास हो रहे हैं उसके बेसिस पे दे डिसाइड कि आपको क्या वो देना चाहिए, विच आई फील प्रीटी मच अनफेयर. अब किसी और बंदे ने वो क्वेश्चन ऑलरेडी कर रखा हो, प्रैक्टिस कर रखा हो, तो ही कैन डू प्रीटी मच इजी राइट. और किसी नए बंदे को तुम दोगे तो वो नहीं कर पाएगा, उसको नहीं आता होगा. तो दैट इज नॉट, आई फील दैट इज एन अनफेयर वे टू जज द टेक्स्ट स्टैक फॉर अ गाय इवन दो इफ ही डजंट वांट इट. तो ऐसे जावा मिली हमें, फिर आई डिड द इंटर्नशिप फॉर अराउंड 20 डेज आई गेस या मैक्स 30 डेज. देन आई थॉट कि नहीं यार मेरे को जावा तो करनी है नहीं, मेरे को जाना है पाइथन, मेरे को डेटा साइंस बनना था उस समय. तो आई स्पोक विद द एचआर पीपल, आई कॉन्टेक्ट देम, लाइक बहुत ही उनको परेशान किया एंड टोल्ड देम कि मेरे को सर ये देखो मेरा प्रोफाइल है, मैंने 2 साल से इस पर मेहनत की है एंड आई जस्ट डोंट वॉन्ट ऑल दिस थिंग टू गो टू वेस्ट, तो मेरे को पाइथन रिलेटेड काम दीजिए. तो लकीली एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम ऑटोनोमस कार का एक प्रोजेक्ट चला था एंड इफ यू गाइस डोंट नो व्हाट इज ऑटोनोमस कार, तो टेस्ला काफी लोगों ने सुना होगा. तो टेस्ला क्या करिए, सेल्फ ड्राइविंग कार बनाइए राइट. तो हमने भी कुछ उसका प्रोटोटाइप बनाने का कोशिश किया था वहाँ पे एंड तो जो बच्चों के रिमोट कंट्रोल कार होते हैं उसके ऊपर एक रास्पबेरी पाई का बोर्ड लगा के और उसके कंट्रोल सिंक करके वी वर ट्राइंग टू राइट, वी रोड कोड ऑन दैट इन पाइथन एंड मेड इट ट्रेन सच अ वे कि अगर उसको किसी ट्रैक पे रख लो, एक स्पेसिफिक ट्रैक विच हैज रेड लेन्स ऑन द कॉर्नर, सो इट विल मूव ऑन इट्स ओन. मतलब उसको किसी कंट्रोल की जरूरत नहीं है, यू डोंट हैव टू कंट्रोल इट विद सम रिमोट एंड ऑल, इट विल रन ऑन इट्स ओन. तो ये आइडिया था पीओसी का. पीओसी स्टैंड्स फॉर प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट विच लाइक मोस्ट ऑफ द कंपनीज यूज्ड टू लाइक बिफोर एक्चुअली डूइंग द जॉब यू शो कि आई कैन डू द जॉब. गॉट इट, कि मतलब आपने काम करने से पहले एक छोटा सा काम करके दिखाया कि भाई मैं ये काम कर सकता हूँ. देन इफ दे फील कि हाँ इसने इतना कर रखा है तो बाकी भी कर देगा, देन दे मूव फॉरवर्ड राइट. तो अगर पीओसी वो एक्सेप्ट होती तो वी कुड हैव लाइक मेड इट अ बिगर प्रोजेक्ट एंड वर्क मच मोर इंटेंसली ऑन दैट, बट ड्यू टू वेरियस रीजंस वो प्रोसीड नहीं हुआ. तो ये शो हुआ था डेटा डे इवेंट पे विच हैपेंड एट लाइक होस्टेड बाई गूगल एट म्यूनिख जर्मनी. तो आई वर्क ऑन दैट फॉर अ पीरियड ऑफ अराउंड सो 1 month ट्रेनिंग वॉज देयर एंड 8 months ऑफ वर्क आई डिड ऑन दिस थिंग. So when this thing got completed, they asked me to move to a different Java-based framework, which is Ibis framework. And at that point of time, I was like pretty much, what you can say, बहुत ही जिद्दी था कि नहीं मेरे को Python में ही करना है, बाकी किसी में तो करना ही नहीं है. And I really advise you guys, don't do that. Don't get married or don't get too much attached to a particular tech stack or particular language. That is very bad for your career journey. आप जितना ओपन रहोगे, जितना फ्लेक्सिबल रहोगे, आपके लिए बेटर है. ट्राई टू एक्सप्लोर एज मच एज पॉसिबल. जावा में काम मिल रहा है, मतलब आई वुड सजेस्ट ईच एंड एवरी वन ऑफ यू एटलीस्ट हैव 2 languages इन योर आर्सेनल. वन मस्ट बी द कंपाइलर लैंग्वेज दैट कैन बी यूज्ड मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशंस एंड अदर कैन बी एनी स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज. इट कैन बी द PHP, इट कैन बी द पाइथन. आई वुड सजेस्ट यू गाइस टू गो विद पाइथन बिकॉज इट गोना रियली हेल्प यू इन लॉट ऑफ वे. मतलब जो काम आपका नहीं भी, आप उसमें भी एक्सेल करके दिखा सकते हो, आप उसमें भी बेटर परफॉर्म कर सकते हो राइट. तो यू विल हैव योर एटलीस्ट options to move your career path in down the line. So agar aapne 2-3 saal kisi cheez pe kaam kiya and you feel ki nahi yaar isme maza nahi aa raha, I want to try something else, you can definitely go out and try it out. Just because you have some expertise in Python, you can get lot of opportunities. Similarly goes for Java. Java bhi kafi extensively used hoti hai currently organization mein. Most of the organizations are working on Spring Boot, which is a Java based framework. So please go and like explore as much as tech stack possible. Don't get married to a single language like me. There is a very big mistake that I did. And unluckily, at that point of time, no one is there to tell me that. And for you guys, we have a lot of alumni. So humne jo galtiyan ki hain, we don't want you guys to repeat. So please make note of that. Okay? Then this was the coolest period of my journey till now. Inifulas was a very like starting, totally startup. आई से 9 साल से चल रही है कंपनी, बट ड्यू टू स्पेसिफिक रीजन्स कि मतलब ये काफ़ी लो लेवल नहीं, काफ़ी लिमिटेड ऑडियंस पे इंटैक्ट करती है. तो ये जो काम करती है ना, ये स्पेसिफिक टू गवर्नमेंट क्लाइंट्स ही करती है. मतलब इनके जितने भी क्लाइंट्स हैं वो सारे गवर्नमेंट के बंदे ही हैं, जैसे BSF इज देयर, CBT इज देयर. तो मतलब जहाँ पे हम नॉर्मली क्वेरी भी रेज नहीं करते, वो सारे हमारे क्लाइंट्स हुआ करते थे. तो आई डोंट नो हाउ मेनी वैसा नो, राजी चौक के पास CBT का ऑफिस है, जैसे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट. जनरली आपको एंट्री मिलती नहीं है, बट सिंस आई वॉज एन एम्प्लॉय ऑफ इनिफुल ऐप, आई गॉट अ चांस टू स्पेंड अ होल डे ओवर देयर.
एंड वहाँ का तो मतलब माहौल ही कुछ और है. तो आपको पता चलता है कि जो लोग IAS IPS की तैयारी करते हैं एंड व्हेन दे जॉइंड ओवर देयर एज़ सम बिग पोस्ट, उसका क्या पर्पस है, उसकी क्या बेनिफिट है. ठीक है, सॉरी ऑफ टॉपिक. तो या तो इन एफुल एप्स में आई जॉइन एज अ कोर मेंबर ऑफ पाइथन डेवलपमेंट टीम. वहाँ पे मैंने अराउंड 14 मंथ्स काम किया एंड लकीली व्हेन आई जॉइन वी हैड टू राइट द होल प्रोडक्ट फ्रॉम स्क्रैच. तो आई गॉट अ वेरी गुड एक्सपोजर. आई लर्न लॉट ऑफ न्यू थिंग्स. मल्टीप्रोसेसिंग के बारे में मेरे को वहाँ पता चला. Neo4j एक GraphQL डेटाबेस है. जस्ट कीप दिस वर्ड्स एंड कीवर्ड्स दैट आई एम रेफरिंग आउट लाइक Neo4j, Elasticsearch एंड गो चेक इट आउट. इट इज रियली काफी चल रहा है अभी मार्केट में. जैसे Elasticsearch जैसे सर्च इंजन सोलह रहे हैं. Elasticsearch काफी इंटरेक्टिवली यूज हो रहे हैं अभी. तो यू कैन जस्ट हैव अ बेसिक आइडिया दैट रियली गोना बूस्ट योर प्रोफाइल अ बिट. तो अगर आप थर्ड ईयर में हो या फोर्थ ईयर में भी हो एंड इफ यू हैव टू ईयर्स ऑफ वर्किंग एक्सपीरियंस इन दैट ना, मतलब टू ईयर्स भी आपने कुछ अपना प्रोजेक्ट बनाया है, तो दैट गोना डेफिनेटली कीप योर प्रोफाइल ओवर अ एज. पूछते हैं ना कि भाई इतने लोग आ रहे हैं, 100 लोग आ रहे हैं, मैं आप ही की प्रोफाइल क्यों सेलेक्ट करूँ, मैं आप ही को क्यों ज्वाइन करूँ. तो देन दिस गोना ऐड एज अ प्लस पॉइंट टू योर CVs इन दिस ईयर. ठीक है, देन आई परफॉर्म वेरियस ऑप्टिमाइजेशन एंड POC इन अ वेरी शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम. कि मतलब जो भी टास्क आता था कि हमें कुछ ये करना है, कुछ नया ट्राई आउट करना है, तो आई वॉज यूज टू डू दैट. जैसे कि यू डोंट फाइंड एनी हिंदी सेंटिमेंट मॉडल ओवर इंटरनेट एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. मतलब किसी भी टेक्स्ट को रीड करके उसका सेंटिमेंट एनालाइज करना कि वो पॉजिटिव में बात हो रहा है, न्यूट्रल में है या नेगेटिव है, वो हिंदी टेक्स्ट के लिए अभी बना नहीं है. बट देर आर फ्यू प्री रिक्वेस्ट जो उसके लिए चाहिए, लाइक वर्ड एम्बेडिंग्स हो गए हैं और कुछ डेटा सेट्स हो गए हैं, वो अवेलेबल हैं. तो आई डिड दैट. लाइक हमने करीब 2 दिन स्पेंड किया था एंड वी डिड अवर ओन कस्टम मॉडल विच यूज टू डू दिस थिंग एंड काफ़ी ऑप्टिमाइजेशन भी परफॉर्म किए थे मैंने वहाँ पे. लाइक द ऑन टॉप ऑफ माई हेड इज कोई टास्क था जो 30 मिनट्स में एग्जीक्यूट हो रहा था, वी वेल एबल टू लाइक रेड्यूस इट टू 3 मिनट्स विच से डेटा एनालिसिस टास्क. मतलब पांडा से इंटरेक्ट करके पूरे करीब 10,000 या 20,000 रिकॉर्ड्स को प्रोसेस करना था. तो विच आज यूज टू टेक 30 मिनट्स, बट हमने कुछ मल्टी प्रोसेसिंग एंड मल्टी थ्रेडिंग अप्लाई करके उसको 3 मिनट्स में कर दिया था. विच सीम्स अ वेरी लाइक अनबिलीवेबल थिंग, बट या इट हैपेंड. तो इट्स नॉट कि मतलब हमने कुछ अनोखा किया, इट्स जस्ट कि जिन लोगों ने पहले काम कर रखा था उन्होंने उतने अच्छे से नहीं कर रखा था. तो मतलब इन द फर्स्ट प्लेस इट शुड हैव बीन एटलीस्ट 5 or 6 मिनट्स टू बी एग्जीक्यूटेड, राइट. एंड द वन ऑफ द बेस्ट थिंग दैट आई डिड फॉर 2 years ऑफ जर्नी इन माई करियर इज आई डिजाइंड एंड डेवलप्ड एन आर्किटेक्चर फॉर एन NLP इंजन. तो इफ आई गेट द चांस आई विल शो यू दैट आर्किटेक्चर इन द एंड. तो कुछ ऐसा था कि आई डिडंट हैड एनी लाइक वर्किंग एक्सपीरियंस इन सिस्टम डिजाइन, बट आई वॉज लर्निंग एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. मैं एक्सप्लोर कर रहा था, देख रहा था कि क्या होता है, कैसे होता है. तो एक रिक्वायरमेंट आई थी कि भाई हमें एक आर्किटेक्चर बनाना है जिसपे लाइक मल्टीपल लैंग्वेजेस को ट्रांसलेट करके इंग्लिश में कन्वर्ट करना होगा. तो उसके ऊपर एक आर्किटेक्चर बनाया था और उसकी पूरी कोडिंग हमने स्क्रैच से लिखी थी. तो लाइक दैट वॉज वन ऑफ द कूलेस्ट थिंग दैट आई डिड इन दिस लैब. एंड मूविंग अहेड, या सो द one of the big companies in the market right now, make my trip. So I joined here as a software engineer, specific to Python team, because I had expertise in Python. So after joining second day, matlab mere ko to bhai kaam karna tha, right? Apne ko to dikhana tha ki hum acche kaam karte hain, hame aata hai, aise hame nahi aaya. So I picked up a task, ek log environment thi, jahan pe like pehle wo console pe display ho raha tha, aur ek scale karke koi naya pura sa एनवायरमेंट है जिसपे हमें लॉग्स हेल्प करता है व्यू करने के लिए, एनालाइज करने के लिए. तो उसमें माइग्रेट करना था एंड इट वॉज वेरी ह्यूज कोड बेस, बट सिंस आई फेल्ट वेरी ईजी टू डू इट, आई वॉज एबल टू डू इट इन अ डे. मतलब मेरे को ज़्यादा उसमें एफर्ट डालना नहीं पड़ता. आई न्यू कि हाउ पाइथन वर्क, आई न्यू हाउ द लॉग फाइल वर्क और कहाँ पे लॉग फाइल राइट होती हैं, तो मुझे क्या चेंज करना है तो मेरा काम हो जाएगा. तो आई डिड दैट. देन एक अलर्ट नोटिफायर सिस्टम बनाया था, जैसे कि आप लोग मेक माई ट्रिप कोई यूज़ करता है मेक माई ट्रिप का ऐप, तो उसमें क्या होता है वाउचर्स मिलते हैं. तो जब वाउचर्स एक्सपायर होने वाले हैं तो 3 दिन पहले या 3 दिन बाद एक्सपायर होने के उन वाउचर्स का डेटा एक पर्टिकुलर बंदे को जाता है इन द मेक माई ट्रिप ऑर्गेनाइजेशन से. देन ही कैन गो एंड मॉडिफाई द डेट ऑफ एक्सपायरेशन बेस्ड ऑन हिज स्टेट. एंड इफ यू फील्स कि मतलब ये वाउचर काफ़ी चल रहा है तो उसका डेट और थोड़ा 1 हफ्ता या 2 हफ्ता बढ़ा देंगे. तो उसके लिए ये मतलब पहले क्या होता था कि या तो जाके बंदा एसक्यूएल क्वेरी राइट करे फिर उनको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, एंड विच इज लाइक नॉट दैट मच फिजिबल फॉर ए नॉन टेक गाय, राइट. तो हमने वो काम थोड़ा ईजी किया, हमने एक ऑटोमेटेड क्रॉन्जर बना लिया जो हर दिन ये चलता है अराउंड 11 AM इन द मॉर्निंग एंड इट
curates a list of the vouchers and sends it to the corresponding person. Then the latest thing that I'm doing for like past 1 month here is ki jo bhi unfamiliar unfamiliar component hai, let's say Confluent Kafka hai, AWS Lambda hai. And for the guys who don't know about Kafka, it's a message queuing system. You should go and check it out. Matlab kafi utilized hota hai in the market right now. So Kafka ka thoda modified version hai with some security functionalities, Confluent Kafka, which is very not that much similar to Kafka, but yeah, it has some kafi logo ko nahi pata tha kaise hote hain. So mere ko Python aati thi, so I thought ki I can pick it up. तो मैं गया और दो तीन दिन में कॉन्फिडेंट कप के बारे में रिसर्च की एंड आई वाज एबल टू डू द टास्क. तो जो भी उनकी रिक्वायरमेंट थी आई वाज एबल टू फुलफिल दैट एंड करंटली आई एम वर्किंग ऑन AWS लैम्डा थिंग. सो वेयर यू आर सपोज्ड टू लाइक डू लॉट ऑफ डेटा माइग्रेशन फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस एंड इट हैज टू बी डन इन अ इजी फैशन कि मतलब मैनुअली बंदा क्लिक एंड ड्रैग ना करे और जो हो भी नहीं सकता एक्चुअली क्योंकि फाइल कहीं और पड़ी है, डेटाबेस आपका किसी और सर्वर पे है. सो यू हैव टू इंटरैक्ट विद द पाइथन स्क्रिप्ट. तो मैं अभी लैम्डा से इंटर करके पाइथन स्क्रिप्ट सीख रहा हूँ जो ये काम करेगा वेरी इजी मैनर में और ऑब्वियसली फास्ट वे, क्योंकि अगर AWS लैम्डा को आपको नहीं पता तो AWS लैम्डा सेज की पे फॉर योर यूज, तो जितना आप उसकी सर्विस को यूज करोगे उतना आपको पे करना होता है. तो वी हैव टू मेक श्योर कि हम उसकी सर्विस को बहुत कम यूज करें और अपना जो काम है वो जल्द से जल्द खत्म हो पा रहा है. तो यहाँ भी जो मैंने सीखा था एट माई स्टार्टअप विच इज मल्टी थ्रेडिंग एंड मल्टी प्रोसेसिंग, उसको मैंने यहाँ पे यूज किया, पांडास लाइब्रेरी को यूज किया एंड करीब 40,000 रिकॉर्ड्स को मैं विद इन अ मिनट प्रोसेस कर पा रहा हूँ, विच इज अ बिग डील बाय द वे. देन मूविंग अहेड, सो या हाउ आई गॉट ऑफर फ्रॉम MMT, मतलब आप लोग को भी बोल गया मेक माय ट्रिप तो है ठीक है, मतलब आपको मिला कैसे, आप मतलब आपने ऐसा आपकी प्रोफाइल में ऐसा क्या सोना चांदी था कि आपको सेलेक्ट कर गया लाइक? तो नहीं भाई, मेरे प्रोफाइल में इतना कुछ आई डोंट थिंक ग्रेट इज दैट, बट या आई डिड सम प्रोजेक्ट्स, आई डिड सम इंटर्नशिप्स. The thing that played a good role in my journey is Scaler Academy. For the people who don't know about it, it is an edtech startup which like trains people on specific skills to DSA and system design. So when in April 29 itself, like before even leaving the college, matlab jab college last year mein the, last year last semester mein the, tab Scaler Academy started and humne test diye the uske and we were able to clear it out. फिर इंटरव्यूज हुए, इंटरव्यूज दिए, फिर उसके बाद हमने ज्वाइन किया एंड फिर नगारा भी आ गया था, नगारा का भी ऑफर आ चुका था. तो आई हैड टू मेक बोथ द थिंग्स पैरेलली, मतलब नगारो में वर्क भी करना था और साथ साथ स्केलर में पढ़ाई भी करनी थी, मतलब DSA थिंग ठीक है. तो आई एम अ काइंड ऑफ गाय कि मतलब मेरे को सेल्फ लर्न उतना नहीं हो पाता है ठीक है. मैं अगर अपने आप पढ़ने बैठूँ तो मैं बहुत ही कम पढ़ने कर पाता हूँ अगर मेरे को उसमें इंटरेस्ट नहीं है. जैसे मेरे को उस समय लगता था कि डेटा साइंटिस्ट इंपॉर्टेंट है और डेटा साइंटिस्ट में DSA का तो कोई उतना रिक्वायरमेंट है नहीं, तो मैं DSA क्यों पढ़ू राइट. एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम दैट वॉज ऑन माई हेड एंड मोस्ट ऑफ यू पीपल इफ यू हैड प्लीज गेट इट ऑफ दिस मिथ कि बिना DSA के कुछ हो सकता है. DSA वाना लाइक बूस्ट योर प्रोफाइल अलॉट एंड इट विल रियली हेल्प यू टू गेट द जॉब अपॉर्चुनिटीज दैट इज यूजफुल फॉर यू ठीक है. तो पहले एक साल ऐसे बीता कि नगारो आई वॉज सीइंग एट गाजियाबाद एंड ऑफिस वॉज एट गुड़गांव. तो ऐसे यूज टू ट्रैवल ऑन डेली बेसिस, तो मतलब सुबह के 3 घंटे शाम के 3 घंटे सिर्फ ट्रैवल में जाता था. तो इसकी वजह से आई वॉज नॉट एबल टू लाइक फोकस ऑन माई DSA लर्निंग एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. एक साल बीता एंड आई गेव लॉट ऑफ इंटरव्यूज बाय द वे, मतलब Scaler Academy के थ्रू मैंने काफ़ी अच्छे इंटरव्यू जैसे हाइक का दिया था, ब्रेन करी वॉज हैर, हिपो वीडियो वॉज हैर और मल्टीपल अदर ऑर्गेनाइजेशन जिनके मैंने दिए थे. बट एज यू नो जब प्रिपरेशन नहीं है तो क्लियर भी नहीं होगा है ना. So based on my logical thinking, I was able to clear 2 or 3 rounds, but किसी का भी final clear नहीं हो पाता, मतलब किसी से offer नहीं मिल पाता था ठीक है. वही बात थी कि मतलब तुम data science करना चाहते हो, हमारे पास data science की profile नहीं है, तो Python पे काम करना चाहते हो, हमारे पास Python की profile नहीं है, तो वो reasons काफ़ी चलते थे. मतलब मेरा वो alignment match नहीं हो पाता था उसमें, requirement उस समय उतना Python developer की roles available भी नहीं थे ठीक है. तो in March 2020 when the lockdown happened right, so for me it played really well. I had the whole time in the world to get my learning like order. So 8 ghante kaam karne ke baad jo evening ka time bata tha 9 to 12, I was able to give that time to my Scaler curriculum. So main DSA padhta tha, like 3 ghante classes hoti thi, phir DSA padhta tha, phir agle din
हम जो भी क्वेश्चंस हैं लाइक 10 टू 12 क्वेश्चंस लेते थे उसको प्रैक्टिस करते थे एंड दैट वेंट फॉर अराउंड टिल अक्टूबर या टिल अक्टूबर वो चला. नवंबर में मेरे को पहली अपॉर्चुनिटी मिलती फ्रॉम स्केलर विच वॉज फॉर डिलीवरी एंड आई वाज एबल टू क्लियर ऑल द राउंड्स आई गेस. या आई वाज एबल टू क्लियर ऑल द राउंड्स बट एचआर को मेरी एक्सपेक्टेशंस बहुत ज्यादा लग रही थी विच वॉज लाइक रियली हाइक एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम एज वेल. मतलब मैं कितना 200% हाइक मांग रहा था विच इज लाइक टोटली अनरीजनेबल बट पता नहीं कि मेरे को लगा कि मांगना चाहिए. तो आई आस्क्ड देम एंड तो नॉर्मल गया. फिर जैन आई वॉज स्टिल प्रिपेयरिंग एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. आई वॉज मतलब मेरे को पाइथन आती थी तो मुझे इनफुल ऐप में जो मैं वर्क करता था मेरे को उसमें ज्यादा एफर्ट डालने की जरूरत थी नहीं. जो टास्क मेरे को मिलता था आई वॉज एबल टू रैप दैट थिंग विद इन अ डे. तो अगर आपको कोई चीज़ अच्छे से आती है ना या फिर आपको कोई चीज़ बहुत पसंद है तो आपको उससे ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत पड़ी नहीं. जब मैंने 3 साल अपने कॉलेज टाइम पाइथन पे इन्वेस्ट किया है तो मुझे अब मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ती. मेरे को पाइथन रिलेटेड ज़्यादा रिसर्च करने की जरूरत नहीं पड़ती है. मेरा काम इजिली हो जाता है पाइथन से अगर कोई भी डाउट आते हैं या कोई भी कुछ नया फाइंड आउट करना होता है तो. ठीक है तो फिर फेब में वी वेर आउट ऑफ द स्टेशन एंड लकीली कट शॉर्ट करके एक प्लेटफॉर्म होता है वहाँ पे मैंने प्रोफाइल बना रखा था. तो वहाँ से मेरे को एक क्लूट्रैक नाम की ऑर्गेनाइजेशन है क्लूट्रैक नाम की ऑर्गेनाइजेशन है तो उन्होंने रिक्वेस्ट सेंड किया था कि लाइक वी लाइक योर प्रोफाइल एंड वुड यू लाइक टू गिव इट अ शॉट. ठीक है तो उनकी कुछ जो बजट था जो मतलब पैकेज दे वर ऑफरिंग वो मेरे को जम नहीं रहा था. मैंने उनसे ज़्यादा ही मांगा था मतलब जो भी वो दे रहे थे लाइक टू बी एग्जैक्ट दे वर ऑफरिंग 7 एंड आई आस्क फॉर 10 कि नहीं मेरे को 10 चाहिए एंड आई स्पेसिफिकली रोड कि आई कैन जस्टिफाई द रीजन इफ यू नीड आई कैन शो यू द मेल एज वेल. तो अगर आप कॉन्फिडेंट हो कि मतलब यू कैन प्रूव इट योरसेल्फ ना यू शुड गो. अगर आप किसी के भी दिमाग में ऐसा थॉट आ रहा है ना कि यार ऐसा थोड़ा होता है ऐसा थोड़ा करते हैं तो डोंट गिव दैट मच स्ट्रेस ऑन टू दैट थॉट जस्ट डू इट. मतलब तुम्हारा कुछ लॉस तो हो नहीं रहा ना. मतलब मैंने अपने दोस्तों से बात की थी यस से बात की थी तो उसने कहा कि क्या लिखा है तूने. तो मेल में है मैंने ऐसे लिखा था प्रॉपरली लिखा कि मतलब मेरी एक्सपेक्टेसिटी थी 10 है एंड ब्रैकेट से मैंने मेंशन भी किया था कि आई कैन जस्टिफाई द रीजन फॉर इट बिकॉज आई वॉज लर्निंग राइट. मैंने 2 साल डी ए से पढ़ा है तो मेरे पास प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स तो है अभी. आई वॉज कॉन्फिडेंट कि डीपी का क्वेश्चन हुआ ग्राफ का क्वेश्चन हुआ अगर तुम पूछोगे तो मैं बता सकता हूँ मेरे पास जो स्किल्स है उसको मैं वैलिडेट कर सकता हूँ राइट. तो क्लूट्रैक वॉज द फर्स्ट स्टार्टअप ऑफर दैट आई गॉट इन फेब 2021. ठीक है देन आई रिजाइन फ्रॉम इनिफ्यू लैब्स कि आई एम इन द नोटिस पेयर एंड देन स्केलर केम इनटू द पिक्चर. स्केलर को जब पता चला कि मैं नोटिस पेयर पे हूँ तो दे कैप्ट माय प्रोफाइल ऑन प्रायोरिटी एंड उसके बाद से यार काफ़ी सारे मतलब बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन से कनेक्ट हुआ. मेरा प्रोफाइल शॉर्टलिस्ट हुआ एंड एयरटेल वॉज देयर बिजनेस अनरावल डेटा मेक मैटर ये 4 ऑर्गेनाइजेशन हैं जो स्केलर के थ्रू मेरा रेफरल हुआ था एंड आई वॉज एबल टू क्लियर ऑल ऑफ देम. एंड जस्ट इन केस all these offers that I am showing here, all these 5 companies, सबका package greater than 10 था and other मतलब which was 100% hike by the way, मतलब current salary से 100% hike था and they are still ready to give that just because I was able to clear the interview side. मतलब आपको interviews में उतना अच्छा perform करना होता है कि you can justify your demand. ठीक है मतलब there was a point of time कि I was negotiating with multiple organizations with my current offer कि मेरे को वो company इतना दे रही है तो आप भी इतना दे ही सकते हो वैसा जस्ट बिकॉज की इंटरव्यूज अच्छे गए हैं. ठीक है अगर आपके इंटरव्यूज अच्छे नहीं गए हैं तो देन यू कांट डिमांड एनीथिंग राइट. कूल सो दिस इज प्रीटी मच गाइस की MMT में ऑफर कैसे मिला देन अ फ्यू ऑफ इन्फो दैट आई कैन शेयर विद यू. तो इफ यू गाइस वांट टू जॉइन स्केलर एकेडमी बाय एनी चांस तो आई हैव दिस रेफरल लिंक दैट गोना लाइक गिव यू 10K ऑफ. अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपको 10K ऑफ मिलेगा एंड ऑब्वियसली आई एम करेंटली पे लाइक contributing my EMI to Scalar just because I got this job from Scalar side. So mere ko bhi usme kuch benefit honge and I have already like shared my interview experience not interview experience shared my experience with Scalar learning at like Kirti Puchwani karke ek channel hai bahut achhi lady hai internet mein kaam karti hai. So unke channel pe maine already ye apna share kar rakha hai. I will share this link with you so you can just go and check it out later and I guess yeah thank you guys let's hit the Q&A. So you can just shoot your questions. I will try to answer in the best way possible. Sir, can you share, go to the previous slide, sir? Which one? Like this one? Yeah, sir. The link, the URL. Yeah. So the next one after this, sir. Yes, sir. ये वाला ना? Yes, sir. So is it the paid one, sir? The which Scalar is offering, sir? Paid? Yeah, right. हाँ तो मतलब पहले जब मैंने join किया था तो that was postpaid model कि मतलब पहले आपको pay नहीं करना है but once you get the job then you have to pay and trust me buddy जो prepaid है वो ज़्यादा better है. ठीक है because
मैं पोस्टपेड में अभी जो प्रीपेड का प्राइस है ना उसके डबल पे कर रहा हूँ, ठीक है, लाइक आई एम गोना पे 4 lakhs अराउंड फॉर अ पीरियड ऑफ 2 years एंड करेंटली द आई गेस जो प्रीपेड का है वो 2.5 का है विच इज कम्स विद EMI. एंड देखिए यार, अगर आप लोग में से कोई भी जो है वो 6-star 5-star कोडर है कोडशेफ में, तो आई जेन्युइनली बिलीव यू डोंट नीड एनी काइंड ऑफ एडिशनल हेल्प फ्रॉम अदर ऑर्गेनाइजेशंस. यू कैन डेफिनेटली क्रैक ऑन योर ओन. जस्ट द थिंग इज कि आपकी प्रोफाइल को सेलेक्ट होना, जो रेज्यूम सिलेक्शन का प्रोसीजर है ना भाई, अपनी स्किल्स को तब प्रूव कर पाओगे जब तुम इंटरव्यू बैठोगे. जब इंटरव्यू ही नहीं मिलेगा तो दैट्स गोना बी रियली डिफिकल्ट, राइट? मतलब जब वी वेर आई वॉज इन अप्रैल 2019, मतलब जब 2019 ईयर चल रहा था, तो काफी ऑर्गेनाइजेशन में आई अप्लाइड बट मेरा रेज्यूम ही सेलेक्ट नहीं हो रहा था. मतलब आई न्यू कि आई कैन ट्रैक इट थ्रू अगर रेज्यूम सेलेक्ट हो जाए, बट जब रेज्यूम ही सेलेक्ट नहीं होता तो यू कैन जस्ट शो योर स्किल. तो जस्ट बिकॉज दैट इनसिक्योरिटी कि भाई पता नहीं रेफरेंस मिलेंगे नहीं मिलेंगे, इंटरव्यू अपॉर्चुनिटीज मिलेंगे नहीं मिलेंगे, एंड स्केलर वाज प्रॉमिसिंग अ गुड पैकेज दैट आई बिलीव कि मतलब अगर इतना मिल जाए तो मैं खुश रहूंगा एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, तो आई जॉइन दैट. तो जो 2-star हैं या 3-star कोडर हैं, जो मतलब जिनको लगता है कि यार अपने को एक गाइडेंस चाहिए, बिना गाइडेंस के भी देखो पढ़ सब कोई सकता है, ओपन इश्यू से सबके पास है, बट एक रोड मैप चाहिए होता है, एक क्या बोलते हैं पाथ चाहिए होता है विच यू नीड टू फॉलो. तो अगर एक कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हो ना, तो दैट रियली हेल्प्स. तो दैट वर्क फॉर मी. आई एम नॉट एडवाइसिंग और सजेस्टिंग एनीवन टू गो एंड जॉइन स्केलर, बट या यू शुड चेक इट आउट कि क्या है, कैसे है, एंड वेदर इट कैन प्ले अ गुड रोल इन इन योर करियर और नॉट. It was sir, another doubt which I had was like, what type or size of data is the data science team usually working within an organization? Data science, matlab data size we were talking about like in any GB, team, sir, right? data yes sir. So what size of data sir? It is a big data or sir? हाँ, इट इज अ वेरी बिग डेटा ब्रो, इट इज वेरी बिग डेटा. ऐसा कोई स्पेसिफिक नहीं होता कि इतने पे ही काम करना है. मतलब देयर आर लॉट ऑफ सिनेरियोस की डेटा ही नहीं है. जैसे कि एट नगारो देयर इज अ रिक्वायरमेंट दैट वी हैड टू क्रिएट सम टेलीमेट्री सिस्टम, और उसका कोई डेटा सेट ही अवेलेबल नहीं है, नॉट ओवर इन द इंटरनेट, इवन द ऑर्गेनाइजेशन डजंट हैव. तो ऐसे भी सिनेरियोस होते हैं जहाँ पे डेटा ही अवेलेबल नहीं है. एंड इन एफ लैब्स में द डेटा दैट वी आर वर्किंग ऑन वाज ऑन टीवीज, लाइक द हाईएस्ट डेटा दैट आई इनकाउंटर वाज 22 TB. मतलब 22 TB डेटा इज वेरी बिग. So sir, basically if big data is such an important entity in the industry, so shouldn't Hadoop be considered as something which has to be a mandatory thing for a data scientist, or only Python can suffice that? Yeah, Hadoop should. Matlab there are a lot of hackarounds jiske matlab Hadoop mere ko utna idea hai nahi ki like kaise use hota hai. Abhi tak mere ko use nahi pada aur na maine kisi ko use karte hue dekha hai. Baki jo bhi hamara huge jaise ये जो 22 TB की बात कर रहा हूँ मैं, तो वी वर एबल टू प्रोसेस अराउंड इट यूजिंग पाइथन इटसेल्फ. मतलब वी वर क्रिएटिंग सम फाइल्स एंड वी वर प्रोसेसिंग इट इन मल्टी प्रोसेसिंग फैशन, तो वी वर एबल टू डू इट इन विद इन वीक्स. तो 22 TB ऑफ डेटा विद इन वीक्स इज गुड मेट्रिक्स आई गेस. मतलब ऑब्वियसली देयर आर लॉट ऑफ टूल्स, बट दैट डिपेंड्स ऑन योर नीड. अब हडूप का क्या रोल है, जैसे मैप रिड्यूस है, तो उसका जो रोल है वो तभी काम आएगा जब आपकी रिक्वायरमेंट होगी, है ना. अब ऐसा नहीं है कि बिग डेटा में हडूप यूज होता है तो मैं हडूप यूज कर लूं, है ना. मेरी वो रिक्वायरमेंट भी अलाइन करनी चाहिए. यस सर, यू गॉट माय पॉइंट? या सर लाइक शुड आई शेयर, स्टॉप शेयरिंग द स्क्रीन रितिक, और यस सर या सो या वी कैन गो अहेड विद क्यू एंड ए. आपको कोई भी डाउट है? As you have already mentioned, I just Arko, just wait for a second. As you have already mentioned about data structures, so it will be really beneficial for our students if you can share some of the experiences, so that because some of these students are not aware about how important is the data structures in this interviews and how you can able to have those valuable scrutinies, because that totally dependent upon some of your basic knowledge about data structure as well as algorithms. So we are trying to inculcate all those things into these students, that they should understand the value of these subjects,
because mm-hmm. they are just like they are focusing on some kind of C, C++ programming languages, yeah. but they are going very much far away from these basic skills mm-hmm. that they need to be developed into themselves so that they would be get selected. So it is very beneficial if you tell them that how data structures and algorithms and all these subjects are really crucial for them. Right. So yeah, I forgot to show you a few things that may, like, I'm sharing my screen again. Ritik, let me know if you can see the screen, right? Okay. Yeah, your screen is shared. Yeah, so this is something like I advise, not necessarily, but it's good practice to keep track all of your interviews at a place so that you can come back and analyze ki matlab kya tha, kya galti hui thi. Like at this point of time, when I come back and see ki yaar kya kya kiya tha maine, so then I realize my mistakes ki matlab is interview maine kya gadbad kar di thi, us interview maine kya gadbad kar di thi. Not exactly all of them, but most of them jahan pe realize hota ki haan yaar isme to bahut hi bula gaya tha, isme to apne bilkul bhi answer hi nahi kar paya, samajh hi nahi aa raha ki question kya hai. Theek hai, so as you can see it's around 52. Abhi kal hi maine ek aur interview diya tha, so that's how it is. And so yeah, matlab 50 plus interviews diye hain, and I advise everyone to keep track of that, so that's gonna helpful for you in the long run. Theek hai, and DSA na, so yaar I think Saurav also shared, and matlab Yash ne, or by Yash I referring to Yashin Badali, who took your last webinar by the way. Theek hai, so un dono ne kafi aap stress dala tha DSA pe. And trust me, DSA will gonna play a very big role to your career journey, at least for the initial rounds. मतलब अगर आपका DSA clear नहीं होगा तो interviews मिलने के बाद आपको regret होगा, यार मैं इतने पास तक आया था और मेरा clear नहीं हुआ. ठीक है, मतलब ऐसा भी होता है, बिल्कुल unexpectedly होता है, जरूरी नहीं कि आपने जो prepare कर रखा वही आएगा, जरूरी नहीं कि बिल्कुल नया ही आ जाएगा, it totally depends. Luck पे भी काफ़ी काम करता है, but you have to be pretty much sure कि आपको अपने basics clear हैं. So, जैसे in spite of getting a job, I used to do a coding question daily just because I don't forget the basics, right? कि मतलब मैंने इतनी मेहनत करके दो साल पढ़ा है and I just don't want, होता क्या है आप भूल जाते हो, right? जैसे I learned Tkinter, there's a module called Tkinter in Python and I learned it in my third year of college. And at this point of time, I don't know anything except the name. मतलब बिल्कुल यूज ही नहीं आया ना वो दो दिन किया था और दो दिन के बाद कभी किया ही नहीं, तो यू आर बाउंड टू फॉरगेट, राइट? यू आर बाउंड टू फॉरगेट. तो इट्स बेटर टू कीप ऑन प्रैक्टिसिंग. प्रैक्टिस मतलब पढ़ तो आप लोग, पढ़ने में ज्यादा टाइम लगता नहीं है, लेकिन उसको जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे इट नॉट गोना गेट बेटर, राइट? सो आई एडवाइस एवरीवन, सो देयर आर वेरियस प्रोफाइल्स फॉर इंटरव्यू पर्सपेक्टिव. LeetCode आई फील लाइक पर्सनली आई प्रेफर द साइट बेस्ट बिकॉज इट डजंट जजेस यू बेस्ड ऑन यूर लाइक एजुकेशन पे उतना फोकस नहीं करता है, ये फोकस करता है कि प्रॉब्लम सॉल्व, जो प्रॉब्लम है उसको तुम कैसे सॉल्व करोगे, एंड दैट व्हाट मैटर्स इन द इंटरव्यू. लाइक वो एक प्रॉब्लम देते हैं और आपको वो प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती है. अब बाकी सारे साइड जैसे कोर्सेवर और कोर्सेवर से क्या होता है कि क्वेश्चन ही थोड़ा लाइक ट्रिकी वे में लिखा होता है, तो आपको फिगर आउट करना ही एक बड़ा चैलेंज है कि भाई इसको मैं किस स्ट्रक्चर से या किस एल्गोरिथम से लिंक करूँ, राइट? सो दैट इज वन थिंग. एंड लाइक कमिंग बैक टू शेयरिंग और फंडामेंटल्स, तो यार मेरे पास एक बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है जो मैं बताऊंगा आप लोगों को, कि अगर मान लो आपको बाइक चलानी है, राइट? मोस्ट ऑफ योर गाइस, अगर बाइक चलानी है तो आप ऐसा थोड़ा ना बोलोगे यार कि मैं सिर्फ पल्सर ही चलाऊंगा या मैं सिर्फ KTM ही चलाऊंगा. नहीं, ऐसा थोड़ा ना होता है कि भाई सिर्फ KTM ही चलानी सीखिए, बाकी तो कोई आती ही नहीं है, राइट? यू नो टू हाउ टू राइड अ बाइक. ठीक है, तो आइडेंटिटी में क्या होता है, यू शुड बी गुड सॉफ्टवेयर इंजीनियर, यू शुड बी अ गुड प्रॉब्लम सॉल्वर. ठीक है, ऐसा नहीं कि मेरे को सिर्फ पाइथन में ही मैं ये काम सिर्फ पाइथन में ही कर सकता हूँ, मैं ये काम सिर्फ जावा में ही कर सकता हूँ. जैसे सी, सी प्लस प्लस, पाइथन एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, वो आप इवेंचुअली सीख लोगे. भाई किसी बंदे ने 20-25 साल लगा के उसको बनाया, इट्स नॉट पॉसिबल कि आप 2 साल में सीख जाओगे उसको, राइट? एंड दैट डजंट मेक सेंस. याद करके क्या कर लोगे, जब गूगल है तुम्हारे पास, जब तुम्हें जरूरत पड़ेगी यू कैन गूगल दैट स्टफ. अब इसको तुम गलत मत ले लेना कि भाई मैं विकास ने तो बोला था कि गूगल कर लेना, तो मैं इंटरव्यू में भी गूगल कर रहा हूँ. दैट नॉट हाउ इट्स वर्क. मतलब थोड़ा फंडामेंटल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए ताकि जब आप कोडिंग क्वेश्चन दे रहे हो या फिर इंटरव्यू में कोड लिख रहे हो
तो यू शुड बी एबल टू नो अ बिट ऑफ सिंटैक्स, मतलब एटलीस्ट एक लैंग्वेज, किसी भी एक लैंग्वेज पे कमांड होनी चाहिए बेसिक लेवल पे कि आप कोड लिख पा रहे हो. बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि आपको फंडामेंटल स्किल है, जैसे कि आपके DSA हो गए, डा करके एक सब्जेक्ट होगा, डिजाइन एनालिसिस ऑफ एल्गोरिथम, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, डेटा स्ट्रक्चर इज वेरी इंपॉर्टेंट, ऑपरेटिंग सिस्टम्स, कंप्यूटर नेटवर्क, DBMS, ये पांच सब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है यार. और जिनको भी कॉलेज स्टूडेंट्स आपको लग रहा है कि जो भी हम पढ़ रहे हैं कॉलेज में दैट इज नॉट यूजफुल, ट्रस्ट मी यू कांट बी मोर रॉन्ग. मतलब मैंने 3-4 ऑर्गेनाइजेशन में काम किया है और आई वुड हैव इंटरेक्टेड मोस्ट ऑफ द थिंग्स दैट आई लर्नड इन माय कॉलेज, मतलब सॉफ्टवेयर टेस्टिंग से लेके सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से लेके ऑलमोस्ट सभी को एनकाउंटर किया है. आई एम टॉकिंग अबाउट द कोर सब्जेक्ट पैर वे, ठीक है. जैसे कंप्यूटर आर्किटेक्चर हो गया, हमें लगता है COAS क्या ही होगा, कौन बैठ के बनाएगा ये आर्किटेक्चर, बट ट्रस्ट मी दैट इज वेरी गुड स्किल एंड इट कैन प्ले अ वेरी गुड कैटलिस्ट इन योर करियर. अगर आपको कंप्यूटर आर्किटेक्चर अच्छे से समझ में आता है तो यू आर एबल टू कॉन्ट्रीब्यूट वेल इन योर सिस्टम डिजाइनिंग स्किल, ठीक है. आपको जब बेसिक्स पता होंगे कि कैशे क्या होता है, कैसे काम करता है, उसकी लिमिटेशन क्या है, उसके बेनिफिट्स क्या है, तो दैट विल हेल्प यू. बट इट्स लाइक Lakshita, like I have shared my view on that. Thanks a lot. Actually, we are planning to do such kind of activities, a pre-placement mm-hmm. activity for them. And mm-hmm. we are going to design a kind of a syllabus that we are providing some, you know, hacker earth and hacker rant problem statement question that is totally focusing upon data structures. So right. This is a kind of, you know, motivational speech for them, so that because mm-hmm. what happens is students get to relate more to the people who are working to the organization rather than the teachers or the faculties, because they think hum log to bas aise hi baat kar rahe hain, but right, what right. happens is jo log matlab field mein kaam kar rahe hain, ground reality jinko pata hai, they are more into it. So that's why I asked you for this. Right. Any other questions? Arko was asking something, I guess. Yes, ma'am. Am I audible? Yeah, hi Arko. Hi, sir. My question is that what are the other use I may say advantage of Bo23 library in Python? Like while working with AWS, we use it. So is there any other use of it? Other use मतलब यार connections बनाने के अलावा I don't think there is any other use for it. मतलब specifically उसको बनाया है उसी के लिए था कि Boto करेगा क्या कि तुम्हारा जो भी server है. Not specific to AWS, it can be any other communication medium that you want to connect. So Bo23 se aap connect kar sakte ho, like main Azure se connect karna hai aapko to bhi aap Bo23 use karoge, and probably GCP se connect karna hai to bhi aap Bo23 use karoge. So wo ek matlab ek communication medium set up karne ke liye hai, and it has its own functionalities by the way. Matlab utna in depth mein maine abhi use kiya nahi, matlab abhi latest maine jab AWS se connect kiya tha to I just had to like Bo23.connect karna pada tha, and that's it did the job. बाकी उसका कोई खास यूज है कभी लगा नहीं. ओके एंड सर वन मोर क्वेश्चन आई हैव दैट लाइक फॉर वर्किंग इन अ एमएल टीम इन अ कंपनी, सो व्हाट आर द पैरामीटर्स ऑन द बेसिस ऑफ व्हिच अ कैंडिडेट इज सिलेक्टेड एमएल टीम में? ओके यस सर. तो या तो यार पहले तो आप सभी के लिए मैं बोलूंगा कि बी वेरी श्योर कि यू डोंट टू डू द एमएल थिंग ऑन बिकॉज़ इनिशियली मैंने भी स्टार्ट किया था, एंड जब मेरे को जॉब लग गई, लकीली मतलब वो होता है ना कि यार अभी लगी नहीं तो हम बोल ही नहीं सकते, कमेंट ही नहीं कर सकते कि भाई मेरे को नहीं चाहिए, है ना. लेकिन जब एक बार मुझे मिल गया कि डेटा साइंटिस्ट का ऑफर मिल रहा है, एयरटेल पेमेंट बैंक से भी मेरे को एसोसिएट मैनेजर डेटा साइंटिस्ट के लिए ऑफर था, बट आई थॉट कि नहीं ये मेरे को नहीं करना है, बिकॉज उसमें ना जिस तरीके का काम होता है दैट इजंट व्हाट यू आर एक्सपेक्टिंग बाय द वे. मतलब आपको क्या अच्छा आल्सो यू टेल मी व्हाट यू थिंक एमएल इंजीनियर डज, मतलब आपने आप उसके ऊपर बात करी तो यू मस्ट हैव डन सम काइंड ऑफ रिसर्च राइट सर. लाइक आई थॉट अकॉर्डिंग टू मी आई थॉट दैट वर्किंग इन अ वर्किंग डिजाइनिंग न्यू APIs और लाइक डिजाइनिंग द स्ट्रक्चर ऑफ एनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. यार APIs तो बैकएंड का काम हो गया, API तो बैकएंड वाले करते हैं, ML क्यों करेगा वो? मतलब वो तो पाइथन डेवलपर है, द वन that is work of backend developer, right? You can keep yourself on unmute, yeah. You don't have to just keep on toggling, right? We are interacting, right? So aap unmute pe raho, we will have some conversation over there. So yes, matlab API backend developer ka kaam hota hai, wo ML wale nahi karte pehli baar,
एंड आप क्या कहते हैं AI सिस्टम का डिजाइन करोगे यार, ऑलरेडी सबने बना बनाया रखा है, आपको क्या लगता है? मतलब रेयरली ही कोई ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया में जो शायद उस तरह से काम करती है. मतलब इवन आई डोंट नो द एग्जैक्ट नेम ऑफ इट राइट नाउ, बट मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन जो काम कर रही है ना वो अप्लाई लेवल पे करती है, और तुमको एक्चुअली ऑर्गेनाइजेशन से ज्यादा ML AI की अपॉर्चुनिटी स्टार्टअप में मिलेंगे, और वो भी अप्लाई लेवल पे. बाई अप्लाई लेवल आई मीन कि जो लाइब्रेरीज लिखी हुई है, जो रिसर्च पेपर्स ऑलरेडी पब्लिश है, उनको कोड में कन्वर्ट करना, दैट वॉट यू कैन नॉट डू. अगर आपको प्रॉपर डिजाइन विजाइन करना है तो यू हैव टू गो फॉर मास्टर्स. जब आप मास्टर्स करोगे तब आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगा कि लाइक देन यू गेट इन टू द डेप्थ ऑफ द थिंग कि AI एक्चुअली होता क्या है, एंड देन यू कैन कम अप विथ योर ओन थिंग राइट. मोस्ट ऑफ थिंग्स ऑलरेडी बिल्ट ओवर देयर, पहले से बड़ी बड़ी चीज पड़ी है. तो अब ऐसा तो कोई बोलेगा नहीं कि भाई रिकमेंडेशन सिस्टम मेरे पास पड़ा तो है, लेकिन आपको आप एक काम करो, आप एक अपना खुद का बनाओ. ऐसा नहीं होने वाला, दैट विल बी वेस्ट ऑफ मनी एंड टाइम राइट. Yes, sir. Definitely. Yeah. So, be very sure before joining that field. मतलब, I want not specific to that field, यार. मतलब, obviously you should give it a try. You should give it a shot. पता करो, देखो, जानो, पढ़ो. But join करने से पहले या उसमें properly work करने से पहले, make sure कि you know everything about it. ठीक है? मतलब, the mistake that I did and most of my friends did कि हमें लगा कि यार ये important है और हमने बस करना स्टार्ट कर दिया. हमने ये कभी सोचा नहीं कि यार एक्चुअली इंडस्ट्री में ऐसे ही काम होता है जैसे हम पढ़ रहे हैं. मतलब हमने एक्चुअली हुआ क्या था, हम इंटरव्यूज में ज्यादा एफर्ट डालते थे एज कम्पेयर टू द एक्चुअल पीपल हु आर डूइंग ऑन द जॉब. मतलब जब जॉब करोगे तो आपका 70% टाइम खाली डेटा एनालिसिस में ही निकल जाता है. जो डेटा आती है उसको क्लीन करने में, साफ करने में, उसी में आपका टाइम बीत जाएगा. आप ML पे या AI पे बहुत लिमिटेड लेवल पे काम करोगे. ठीक है? Okay, sir. Thank you. Yeah. And since we are on the topic, just for the sake of ki learn to code in Python, hai na? So, agar kisi ko Python padhne ka hai, to bhai, maine Python kaise padhi thi? There's an app called SoloLearn. I hope few of you guys know about that. So, usme kya hota hai? Usme Python ki module hoti hai. To matlab main jab metro usme bus mein travel karte waqt, even lunch periods while doing the college. मैं पढ़ता था उसको, एंड उसको खत्म करने के बाद दैट्स अ साइट कॉल्ड पाइथन गुरु. आई कैन जस्ट राइट इन द चैट एज वेल सो यू गाइस कैन गो ऑन रेफर लेटर. तो इस पे कुछ एक मीडियम लेवल के ब्लॉग हैं, उन ब्लॉग्स को पढ़ लिया, इतना बेसिक्स काफ़ी है पाइथन को स्टार्ट करने के लिए. बाकी आपको करना पड़ेगा, मतलब एक्चुअली कोडिंग करके ही देखनी पड़ेगी. इफ यू जस्ट कीप ऑन लर्निंग एंड लर्निंग, ऑब्वियसली वी लर्न समथिंग, बट जो अंडरस्टैंडिंग प्रैक्टिस करने से आएगी वो लर्निंग करने से नहीं आएगी. Right. So I will advise all you guys, just go and start doing the thing. Instead of figuring out ki matlab pehle main ye padhunga fir start karunga, just go and start. Jaise lead code bataya na, to wahan pe daily ek question aata hai challenge karke, jao usko solve karo. Nahi aa raha, fine, nahi aa raha, fir uska solution dekho, usko understand karo. So in that way we'll learn few things. Matlab ek question mein agar aapko python nahi aati hai, to you will learn lot of things about python from that specific question itself. ठीक है? So that is for the sake of topic. And yeah, guys, if you have any other doubts, shoot. Sir, some of my friends had a doubt, sir. They are not available for the meeting. So can I ask from their view, sir? Yeah, sure. Sir, what were the challenges you encountered initially as an intern and now in your current job, sir, compared to both? Okay, as an intern, I rarely encountered any challenge, yaar. Matlab, when I joined IMD, at that point of time, IMD mein to yaar kuch alag hi chal raha tha. Wahan pe humein zyada learning exposure bhi nahi hua tha. And we were just doing some stuff, like, unke jo minor requirements aate the, wo kar dete the. Which was very basic. Like, ek system se dusre system mein do files padhi hain. Aapko dono files ko merge karke ek naya column banana hai. Which is like very basic thing. अगर आपको पांडा से और पाइथन में करना है तो दैट वाज वी वर डूइंग एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. फिर साइबरबॉक्स में जब वेब कॉलिंग आया तो दैट वाज न्यू, वेब कॉलिंग वाज न्यू एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. बट दो दिन लगे थे वेब कॉलिंग को एक्सप्लोर करने में, और फिर ऑन थर्ड डे आई वाज एबल टू सबमिट अ टास्क एंड आई गॉट द इंटर्नशिप. फिर इंटर्नशिप में भी जो टास्क मिलते थे वो ऑलमोस्ट सिमिलर थे दैट आई डिड, तो उसमें भी कुछ चैलेंज नहीं मिला. हाँ, जॉब पे चैलेंज था, जैसे कि नगारे में मैंने बताया ना कि
जो टेक स्टैक मिलता है और आप उस पर मतलब आपकी इंटरेस्ट मैच नहीं करी, तो दैट प्लेस अ काइंड ऑफ चैलेंज फॉर मी कि यार मेरे को ये तो करना नहीं लेकिन मेरे को जबरदस्ती ये करना पड़ रहा है. सो दैट इज अ चैलेंज आई फेस एंड आई डेंट वेटेड फॉर एनीथिंग. मतलब मेरे को लगा कि नहीं यार वेट करने से तो अपने आप तो कुछ होना नहीं है, ठीक है, भगवान आगे सही करने वाला है नहीं, अपने को स्टैंड लेना है. तो आई went up and like talked with senior people about this and I was able to get it done. And currently the challenge that I'm facing at MakeMyTrip is ki kafi new components hain, kafi new tech stacks hain, jaise AWS hua, Kafka hua, bilkul brand new cheez hai aur apne ko bilkul bhi idea nahi ki kya hota hai. And there's a lot of difference when you do things on your own. Jaise aapko khud se kuch padhna hai, you can pretty much pick it up very easily because you're gonna follow something, you're gonna follow some steps. लेकिन इंडस्ट्री में वैसा नहीं होता, आपको ऐसी डॉक्यूमेंटेशन नहीं मिलती है मोस्ट ऑफ द टाइम, कई बार मिल भी जाती है तो वो वैसे इंप्लीमेंट नहीं हो पाता. दैट इज द चैलेंज आई फील कि मतलब जो चीज़ें अगर खुद से पढ़नी होती है तो हम ज़्यादा इजीली पढ़ पाते हैं, और इंडस्ट्री में अगर वही कोई चीज़ आपको पढ़ के इम्प्लीमेंट करिए ना तो वो थोड़ी डिफिकल्ट होती है. बाय द वे एनी अदर क्वेश्चंस? Sir, I'm audible. Yeah, you are audible. Your name, Padal. Padal. Yeah, hi Padal. Hi sir. Sir, I want to ask ki kya humko system design ki bhi kuch knowledge honi chahiye pehle se, industry mein join karne se pehle? Yeah, actually I should ask this question na, matlab Saurav ne bataya, Yash ne bataya. So nahi yaar, for the first 3 years system design ki knowledge most of the companies nahi puchti hai. मतलब एटलीस्ट 2 ईयर्स तक तो नहीं ही पूछती है, लेकिन व्हाट आई एनकाउंटर्ड इज कि आई हैड 2 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस एंड आई गेव सम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशंस, आई कैन नेम इट आउट, लाइक फ्लिपकार्ट वाज देयर, 1MG वाज देयर, टर्बो वाज देयर. ये कुछ ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो एक्सपेक्ट करती हैं कि मतलब एटलीस्ट मैं LLD तो आता हो. LLD इज काइंड ऑफ सिस्टम डिजाइन वाली, बट वो हाई लेवल पर नहीं होता. मतलब सिस्टम डिजाइन के दो कॉम्पोनेंट्स हैं, एक LLD होता है, एक HLD होता है. LLD में आपको एक्चुअली कोड करना होता है ऑन द एब्स्ट्रैक्ट लेवल, मतलब आपको सारे सब चीज़ नहीं बनाने को बोलेंगे लेकिन एक बेसिक लेवल पे आपको बनाने को बोला जाएगा. HLD में क्या होता है, आपको इंफ्रा लेवल पे डिसाइड करना पड़ता है कि मतलब मैं क्या यूज करूंगा, मेरा कैशे का साइज क्या होगा, मैं कौन सी DB यूज करूंगा, DB में कैसे डेटा स्टोर होगा, तो वो HLD होता है. तो LLD पूछ लेते हैं मोस्ट ऑफ टाइम, 2 टू 3 ईयर्स के जब आप एक्सपीरियंस होते हैं तो LLD पूछ लेते हैं. इनफैक्ट आई विल से 1.5 प्लस पे भी LLD पूछना शुरू कर देते हैं मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. तो अगर आपको पहले से आता है दैट गोना रियली हेल्पफुल. तो आई वुड एडवाइस कि जैसे आप कोड लिखते हो कहीं भी ना, नो मैटर वेयर विच प्लेटफॉर्म, इवन फॉर द पर्सनल प्रोजेक्ट, ट्राई टू फॉलो द स्टैंडर्ड्स दैट इंडस्ट्री फॉलोज. जैसे फॉर पाइथन देयर इज अ पेप कोडिंग स्टैंडर्ड, फॉर जावा कुछ स्टैंडर्ड्स है जो फॉलो करने चाहिए, आपके नेमिंग कन्वेंशन, आपके वेरिएबल के नेमिंग कन्वेंशन, आपके फंक्शन के नेमिंग कन्वेंशन, द वे ऑफ कम्युनिकेशन विद इन द फंक्शन, आप क्लासेस कैसे बनाओगे, दोनों का इंटरेक्शन कैसे होगा, कैसे कॉल करोगे, तो वो सब चीज़ें काफ़ी अच्छे से लिखनी होती है. तो विच इज़ कम बाई डिफॉल्ट फॉर मी. मतलब मेरे को ऐसा है कि मैं अगर वेरिएबल का नाम T, N, L ऐसा सब रखूंगा तो मैं खुद ही भूल जाता हूँ कि यार ये क्या रेफर कर रहा है. सो आई वाज यूज्ड टू लाइक वेरी स्पेसिफिक कि मतलब यही होगा मेरा कोड, ऐसे ही मैं लिखूंगा वैसा. ओके थैंक यू सर. ठीक है, यू गॉट योर आंसर. मतलब सिस्टम डिजाइन कितना इंपॉर्टेंट है एंड कितना, या कूल. एंड सर आप अपना सिस्टम डिजाइन शो कर रहे थे. अच्छा हाँ, श्योर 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 श्योर. एक सेकेंड, यू कैन सी द स्क्रीन पैरल राइट? यस सर. कहाँ रखा है मैंने, देख सर. या सो दिस वाज द आर्किटेक्चर. ठीक है, तो दिस इज काइंड ऑफ आर्किटेक्चर दैट आई बिल्ड. तो मतलब इसमें होना क्या था ना कि एक जैसे एक फाइल होती थी उसमें कई सारे लैंग्वेजेस होते थे यार, कई सारे बोले तो 6 का ही होगा मोस्ट प्रोबली, क्योंकि नियर बाई इंडियन कंट्रीज, चाइनीज, हिंदी, अरबिक, उर्दू, मराठी और इंग्लिश, इन्हीं का कॉम्बो चलता था. बट उन सबको ट्रांसलेट करना था इंग्लिश में. हेलो, हां यस सर, आई गॉट इट, वी हैव टू ट्रांसलेट द लैंग्वेजेस इन इंग्लिश. I think it is by mistake. He's been disconnected. इतना बुरा चल रहा है लेक्चर, सॉरी यार.
That happens. That happens. That is totally understandable, Vikas sir. कोई नहीं, कोई नहीं. तो मैं ये बता रहा था ना. तो ये ऐसा कुछ ये डिजाइन किया था, मतलब बहुत ही बेसिक है वैसे तो. I think some kind of issue is there while sharing the screen. ये कितनी बार होने वाला है? मतलब मेरा काउंट रहेगा तो अच्छा रहेगा ना. Okay. कोई. तो I hope you can see the screen, right? Yes, sir. यार एक तो ये लाइन इतनी बार बोल दिया ना, प्रॉब्लम है. Screen is visible, sir. तो ये कुछ था. तो लाइक दिस हैज सम स्टैंडअलोन स्क्रिप्ट्स दैट वाज डूइंग इट्स जॉब. फिर वहां पे फाइल आती थी. तो ये जो आप देख रहे हो ना, दिस इज द लाइक व्हाट आई कैन से, मतलब जो मेन जूसी पार्ट होता है आपके थ्रेड का वैसा था. तो ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल स्केलेबल था. तो जैसे अगर आपको कल को मेरी फाइल के काउंट्स बढ़ गए ना, जैसे अभी 10 से 50 फाइल्स हो गए, तो आई कैन जस्ट ऐड वन मोर डायरेक्टली 115 एंड इट इज वर्टिकली स्केलेबल. मतलब एक कंफिग फाइल होगी, उसके अंदर जस्ट जाके मेरे को एक और वीएम ऐड करना होगा, वीएम की आईपी. वीएम बोले तो यू कैन कंसीडर इट एज अ सेपरेट कंप्यूटर बाय द वे, जिसके अंदर अपनी ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं, वहां पे वो एक्सेस कर रहा है. तो कम्युनिकेशन मीडियम है. तो उस तरीके से ये बना. हाँ राइट राइट, चलो अच्छी बात है, सबको पता है. तो वो चीज है. फिर एट द सेम टाइम इट इज वर्टिकली स्केलेबल एज वेल. तो जो ये एक नंबर देख रहे हो 113, वो एक्चुअली एक डायरेक्टरी है. और उस डायरेक्टरी के अंदर लेट से अगर 10 फाइल्स हैं, तो वो 10 फाइल्स पैरेलली प्रोसेस हो रही हैं. मतलब एट ए पॉइंट ऑफ टाइम हर एक थ्रेड के पास या इंस्टेंस के पास दो दो फाइल्स चल रही हैं वैसा. सो दैट्स हाउ आई वाज एबल टू रिड्यूस द टाइम वेरी लाइक इन अ ह्यूज मैन. मतलब 30 इसमें भी अराउंड 30 मिनट लग रहे थे एंड वी आर एबल टू रिड्यूस इट टू 5 मिनट्स आई गेस. हाँ मतलब ऐसा कुछ. बट द गुड थिंग इज कि पहले क्या हो रहा था, काफ़ी रिसोर्स वेस्ट हो रहे थे. जैसे आपने कुछ फाइल पास की और जिसमें चाइनीज का टेक्स्ट ही नहीं है, तो उसको चाइनीज के थ्रू जाने का मतलब नहीं बनता, राइट? मतलब मेरे अंदर मेरे कंटेंट में चाइनीज का कंटेंट है ही नहीं, तो मैं उसको चाइनीज ट्रांसलेशन के थ्रू क्यों पास करूंगा, राइट? Yes. तो वो लॉजिक अप्लाई किया. मतलब बहुत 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 बेसिक सा क्वेश्चन है ना कि भाई क्यों करोगे. सिंपल सी बात है, जब वो चीज़ करनी ही नहीं है तो उसके उधर से उस रास्ते गुजर ही क्यों रहे हो. तो उस लॉजिक को, मतलब उस आइडिया को बेस बना के ये आर्किटेक्चर बनाया था. तो अगर वो लैंग्वेज एग्जिस्ट करती है उस फाइल में, तभी वो उस कंपोनेंट में आएगा, तभी वो ट्रांसलेशन अप्लाई करेगा एंड देन इट विल लीड टू द एंड. सो दिस इज द एचएलडी. लाइक दिस कैन बी कंसीडर काइंड ऑफ एचएलडी, नॉट एग्जैक्टली एचएलडी बट या काइंड ऑफ एचएलडी. ठीक है. ओके सर. एंड सिंस वी आर ऑन इट, ये किसका था, आई थिंक एक सेकेंड, किसी का तो था, याद नहीं आ रहा मुझे. ये किसी इंटरव्यू में था यार, ये एलएलडी ही थी. तो जैसे अभी काफ्का बताया ना मैंने, तो बेसिकली अगर काफ्का बिल्कुल एक लाइन में आपको बताना हो ना, तो ऐसा मान लो कि दो लोग हैं, एक आदमी मैसेजेस सेंड कर रहा है, दूसरा आदमी मैसेजेस रिसीव कर रहा है, और बीच में एक काफ्का करके मीडियम है जो ये मैसेजेस को रिसीव और सेंड करने का काम करता है. ठीक है. तो लेट से मैं पब्लिशर हूँ, रितिक सब्सक्राइबर है, और हमारी जो ये सिस्टम है वो काफ्का है. तो मैंने क्या किया, मैं पब्लिशर हूँ तो मैं डेटा पब्लिश करूंगा, और रितिक सब्सक्राइबर है तो वो अपना डेटा यहाँ से सब्सक्राइब करेगा. तो मतलब मैं डेटा सेंड करूंगा, वो डेटा रिसीव करेगा. ठीक है. तो ऐसा कुछ बनाना था और आई हैड टू बिल्ड इट फ्रॉम स्क्रैच विद इन 1.5 आवर आई गेस. हाँ ऐसा ही कुछ था. एंड इफ आई एम नॉट रॉन्ग इट वॉज फॉर फ्लिपकार्ट और 1MG, इन दोनों में से किसी एक का था यार. ठीक है. एंड बाय द वे इट इज फॉर 2 ईयर्स. तो अगर 2 साल का एक्सपीरियंस होगा तब ये पूछा जाएगा, उससे पहले नहीं पूछा जाएगा मोस्ट प्रोबेबली. तो एज यू कैन सी, तो जैसे नेमिंग्स हुए हैं, मतलब आप अगर पढ़ोगे ना तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप कुछ कोड पढ़ रहे हो. यू विल बी फीलिंग लाइक कि आप कुछ इंग्लिश के सेंटेंसेस पढ़ रहे हो. जैसे कि ये पोस्ट इवेंट हुआ, इवेंट मैसेज लिया है, इवेंट आईडी इज मिसिंग, मतलब जितना बेटर बना सकते हो, राइट? ठीक है. मतलब बिल्कुल ही डिस्क्रिप्टिव होना चाहिए एंड ईजी टू अंडरस्टैंड. एग्जैक्टली. मतलब आप कमेंट्स में, आपको एक भी कमेंट नहीं दिखेगा, देख रहे हो. तो एक स्टैंडर्ड होता है, जैसे बोला जाता है कि कमेंट डालना होता है, बट एक अनसेट रूल या फिर ये कह लो कि मोस्ट ऑफ द थिंग्स दैट वी फॉलो एज अ पाइथन डेवलपर, कि जितना कमेंट कम हो वो बेटर है. पोस्ट शुड बी मोर रीडेबल. मतलब अभी इसमें कमेंट क्या ही चाहिए, अब इस लाइन में कमेंट क्या ही चाहिए. तो सिंपल लिखा है कि इफ यूजर टू बी रिमूव इन एडमिन यूजर, मतलब जिस यूजर को रिमूव करना, अगर वो एडमिन यूजर में है तभी उसको रिमूव करूंगा. सिंपल है.
That so, is what naming conventions yes. that we teach. Exactly. Mm. Exactly. Exactly. ठीक है तो Padal, I hope you have like it is satisfying enough. Yes, sir. Bilkul. Thank you, sir. Chalo. Anybody else like? Anybody else want to discuss something? And by the way, guys, I'm available on LinkedIn. And if you have any doubt and आपको लगता है कि नहीं यार ये तो सबके सामने नहीं पूछ सकता मैं अकेले में पूछूंगा आराम से तो आप जरूर मैसेज कीजिए एंड या दैट कैन बी अ डिले ऑब्वियसली आई कैन प्रॉमिस कि मैं जैसे आप मैसेज करोगे तभी रिप्लाई करूंगा बट हाँ आई विल प्रॉमिस कि आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा इट कैन बी अ डे इट कैन बी वीक बट यू विल गेट अ रिस्पॉन्स फॉर श्योर एनी मोर क्वेश्चंस सर सिंस आई एम इंटरेस्टेड टू pursue in the future in the data science field I was mm-hmm. curious that is the potential for knowing Excel I was reading about what skills a data scientist must possess mm-hmm. so is knowing Excel also a very great incentive for a data scientist sir depends on role to role buddy matlab aap data scientist mein kahan pe ja rahe ho aur wahan pe kya tool use ho raha hai that matters matlab obviously Excel rahegi to that gonna play as a स्किल एंड ऑब्वियसली एक्सेल में भी काफी कुछ ऐसा आ चुका है जो डेटा साइंटिस्ट के काफी टास्क को इजी कर देता है बट ऐसा कोई हार्ड फास्ट टूल नहीं है कि एक्सेल आना ही आना चाहिए ठीक है बट हाँ दैट विल प्ले अ प्लस पॉइंट ओके सर एक्सेल एंड पाइथन आर समथिंग व्हिच इज नाइस पाइथन इज मतलब अगर तो अगर आप ये पूछो कि मतलब बेसिक्स क्या क्या चाहिए मेरे को तो पाइथन इज मस्ट एसक्यूएल इज बिल्कुल मस्त मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम्स यू गोना राइट क्वेरीज यू गोना इंटरैक्ट द डेटा तो एसक्यूएल तो आना ही आना चाहिए एंड स्टैटिस्टिक्स का थोड़ा बहुत एसक्यूएल इज फॉर बैक एंड राइट सर नहीं डेटा साइंटिस्ट की बात कर रहा हूं मतलब आपको डेटा मिलेगा तो यू हैव टू इंटरैक्ट विद द डेटाबेस या सर या अंडरस्टूड सर फॉर डेटाबेस हैंडलिंग वी यूज एसक्यूएल राइट सर तो एसक्यूएल आना ही आना चाहिए मतलब अगर काफी लोगों को ये भी मिथ है कि भाई मैं तो डेटा साइंटिस्ट हूं मैं थोड़ा ना टेबल से डेटा फेच करूंगा तो दैट इज अ वेरी बिग मिस्टेक ऐसा नहीं होता मतलब तुम्हें डेटा साइंटिस्ट इसीलिए थोड़ा ना बनाया कि तुम सिर्फ पाइथन पे कुछ करते रहोगे छोटे मोटे काम ऐसा नहीं है ना तो पाइथन एसक्यूएल स्टैटिस्टिक्स एंड एमएल मतलब आई थिंक दिस फोर आर द बेसिक्स दैट यू शुड नो इफ यू वांट टू बी अ डेटा साइंटिस्ट एंड सर अर्लियर आई वाज आल्सो ऑफ अ मिथ दैट मैथ्स एंड स्टैटिस्टिक्स आर नॉट एज इंपॉर्टेंट बट नाउ आई रेड अबाउट इट एंड आई गॉट टू नो दैट रियली मैथ्स एंड स्टैटिस्टिक्स आल्सो प्ले अ क्रूशियल रोल हाँ मतलब देख कंपनी पे डिपेंड करता है ठीक है अगर अप्लाई लेवल पे जा रहे हो ना तो मैटर नहीं करता आपको वो कभी नहीं पूछेगा कि भाई लॉजिस्टिक रिग्रेशन का कोड दिखाओ लॉजिस्टिक रिग्रेशन का मुझे आंसर का इम्प्लीमेंटेशन बताओ वो पहले से बने बनाया है आपको बस उनको यूज करना है अब जो एल्गोस पहले से बने हैं उनको यूज करके कैसे आप अपने परफॉर्मेंस इम्प्रूव करते हो दैट व्हाट मैटर तो उसके लिए आपको डेटा को क्लीन करना होगा अपने डेटा को मॉडिफाई करो क्या पैरामीटर्स यूज करोगे जिनके जो जो पैरामीटर्स हैं उनके कोरिलेशन कितने बेटर हैं उनके बेसिस पे आप अपने लाइक मॉडल्स को ट्रेन करोगे राइट तो स्टैटिस्टिक्स और मैथ मैटर तब करेगी व्हेन यू गोना गो इन डेप्थ ऑफ द एल्गोरिथम्स एंड आई बिलीव दैट गोना हैपन ओनली व्हेन यू गो फॉर मास्टर्स एंड क्योंकि वहां पे एक्चुअली इम्प्लीमेंटेशन लगता है ठीक है बिकॉज आपको थीसिस लिखनी होती है पेपर लिखनी होती है तो वहां पे एमएल के एल्गोरिथम्स लाइक इंटरनल जाना पड़ता है बाकी तो मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्री डजंट केयर अबाउट दैट दे जस्ट वर्क ऑन द अप्लाइड लेवल एंड आफ्टर अ पॉइंट ऑफ टाइम दे फील कि नहीं यार अपन क्या ही कर रहे हैं ये तो कॉलेज का बच्चा भी कर लेगा देन दे स्टार्ट लर्निंग इंटरनेट अबाउट इट ठीक है ओके सर अंडरस्टूड सर सर यूजुअली इतने ही पीपल होते हैं या आज ही कम है एक्चुअली टुडे वी आर हैविंग एन एग्जाम फॉर सेकंड ईयर दैट्स व्हाई ओके या एनी अदर क्वेश्चंस ओके If there is no any other questions, then yeah. Someone is asking. No, I guess we are done with the questions. Guys, koi doubt hai to puch lo yaar. I had a question for you guys. How many of you feel ki mock interview karke koi cheez honi chahiye? Not specific to KCC or इंडस्ट्री आई एम लाइक टॉकिंग अबाउट मतलब मैं जब इंटरव्यू देता तो मैं फील करता था कि यार मॉक इंटरव्यू करके कोई ऑप्शन ही नहीं है
कोई ऐसी साइट ही नहीं है जहां पे मैं मॉक इंटरव्यू प्रैक्टिस कर सकूं. तो we have initiated this process, we actually have initiated this process and we took around I think 19 students for the mock interview before their examination and the other students will be having those batches later on after those practical examination. But yes, I would also like to hear their thoughts, what they think about it. Sir, I think that these mock interviews are a wonderful initiative that our college has conducted, because this allows us to express ourselves and know what questions are asked in the industry and gain more exposure, because all of a sudden when we go for a job interview, we are quite nervous. But if there are 2-3 mock interviews which we face beforehand, we are more adaptable to an interview. So I think. Right. नहीं तो थोड़ा सा करेक्शन है ब्रो कि इफ यू सेड कि आपको ये पता चला कि किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ना. यस सर द लेवल लेवल सर द हां वो लेवल भी मतलब दैट इज मोर इस पे फोकस करो कि कैसे इंटरेक्ट करना है. क्वेश्चंस का कोई हार्ड फास्ट रूल नहीं है, दैट इज नॉट गारंटी कहां पे क्या पूछ लेंगे क्या क्वेश्चन होगा. बट हां जिस तरीके से बात करनी है ना, इट जस्ट हैव टू बी कॉन्फिडेंट यार. मतलब 50 इंटरव्यू देने के बाद मेरे को ये पता चला है कि इफ यू आर हॉनेस्ट विद योर थिंग ना, कि आप जो कर रहे हो, आप जो बता रहे हो, इफ यू आर टोटली ओपन कि हाँ भाई मेरे को यही आता है और मेरे को इतना ही आता है, तो दे फील मोर जेन्यून अबाउट इट. मतलब आप जितना जेन्यून रहोगे ना, दैट गोना प्ले अ गुड रोल दोनों के लिए. अगर आपको नहीं आता है तो भी आपके लिए बेटर है, देन यू डोंट हैव टू फेस डिफिकल्टी आफ्टर जॉइनिंग द ऑर्गेनाइजेशन. एंड आपको आता है तो देन इट्स बेनिफिट फॉर देम. ठीक है. Okay, sir. And another question, sir. Lastly, I had that you were talking about, sir, the importance of resume, sir. Like how it plays a crucial role for selection, sir. Am I audible, sir? Yeah, you are audible. Yeah, okay. And so, sir, is there any site or any particular app which we can refer for improving our resume, sir? Basically, sir, I was curious to know. I would advise यार, there are lot of ATS करके होता है, automated some machine होता है जो most of the organizations use to filter out the resume. आप अपना resume इस हिसाब से बनाओ कि उसको pass करें, उस test को pass करें. ठीक है, तो मतलब आपको इस तरीके से अपना resume बनाना पड़ेगा ताकि जब वो system के through जाए तो it was able to pass all the relevant data or the important data of your resume into its system. And मतलब आप normally Google करोगे तो आपको most of the sites मिल जाएंगी, by the way. And या मतलब रेज्यूम प्लेस अ बिग रोल. मतलब आप जब भी शेयर करोगे किसी भी रिक्रूटर के साथ, आप आपके रेज्यूम पे ही वो जज करने वाले हैं. एंड लिंक्डइन प्रोफाइल इज अदर. तो जैसे यश ने शेयर किया था राइट, कि लिंक्डइन प्रोफाइल अच्छे से मेंटेन करके रखो. रेज्यूम मोस्ट प्रोबब्ली 1-2 पेजेस मैक्स. मतलब 1 पेजेस इज द मतलब नथिंग लाइक इट, 1 पेजेस रखो तो बहुत बेटर है. बट या यू कैन गो टू मैक्स 2 पेजेस एंड ट्राई टू ऑब्वियसली क्रॉस चेक योर रेज्यूम विद मल्टीपल ऑनलाइन जजिंग सिस्टम्स की कैसे वो वर्क करते हैं. So sir, is the best advice to search more resume maker sites, or sir, is it best to just see how the made resume is on the internet, sir? What I can advise is ki yeah, dono karna chahiye mere hisab se. To dekh, ek bahut famous person hai Nirbhagya Das karke, unka Google ka resume kafi wo hai, like popular. तो आप उनका रेफरेंस ले सकते हो. ठीक है, मतलब अंडरस्टैंडिंग ले सकते हो कि कैसे रिज्यूम लिखा जाता है. ठीक है, तो उनको रेफर कर लो. बट आई वुड एडवाइस कि आप अपना खुद ही कुछ क्रिएट करो यार. मतलब दूसरों को कॉपी क्यों ही करना है ना. अब मान लो मैं रिक्रूटर हूँ, मैं देख रहा हूँ यार 10 लोग आए, 10 का रिज्यूम सेम ही मैच कर. अब आप KCC से जाओगे तो मोस्ट ऑफ द पीपल 10 लोग का रिज्यूम सेम होगा, तो ही विल लाइक यार ये सब कॉपी पेस्ट करके आ गए. डोंट बी दैट मच इंटरेस्टेड राइट. एंड रिज्यूम इज समथिंग दैट यू हैव टू स्कैन विद इन 15-20 seconds, right? मतलब बहुत ही जल्दी उनको चाहिए होता है, तो उस हिसाब से रखो कि मतलब क्विकली वो इंस्पायर करे, कैप्चर करे, कुछ अटेंशन सीकर टाइप का होना चाहिए. ठीक है, अब इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग ग्लिटर्स डाल रहे हो, इमेजेस डाल रहे हो, राइट, वो भी नहीं करना है. तो ट्राई टू ऑनलाइन जाओ. ATS सिस्टम्स होते हैं जो मतलब मोस्ट ऑफ कंपनी यूज करती हैं वैलिडेट करने के लिए, कि मतलब जैसे मेरे को चाहिए कि मैं पाइथन डेवलपर का रिज्यूम ढूंढूंगा तो मैं कुछ स्किल्स डालूंगा कि भाई इस रेज्यूम को तुम तभी सेलेक्ट करना जब इसकी जो स्किल सेट है वो मेरी रिक्वायरमेंट से मैच करे नहीं करे.
in spite of writing Python in your resume, there is chance कि आपका resume select ना हो, because आपने उस तरीके से नहीं लिखा. आपको लगा कि मैंने लिख दिया है, कोई human पढ़ेगा तो समझ लेगा. Obviously human पढ़ेगा तो समझ लेगा, लेकिन आप खुद सोचो ना यार, Google जैसी company है, not exactly Google, अगर कोई भी company है और उसके पास अगर 100 resumes भी आ रहे हैं, तो क्या ये feasible है कि वो हर resume को one by one go through करे? Totally not possible, right? तो वो कुछ फिल्टर्स लगा देता है कि भाई जिसका परसेंटेज 60% से ऊपर है, जिसके 10th में इतने मार्क्स हैं, जिसके 12th में इतने मार्क्स हैं, जिसका इतना ये एक्सपीरियंस है, जिसके स्किल सेट ये मैच करते हैं, उनका रिज्यूम फिल्टर कर लो. तो वहाँ पे थोड़ा लक का प्ले हो जाता है. तो इसलिए आई विल एडवाइस कि यू हैव द टाइम, मतलब हार्डली इट गोना टेक 2 or 3 Sundays, राइट? मतलब आपने हर संडे अपना रिज्यूम इम्प्रूव किया, आपने रात में चेक कर लिया कि मतलब मेरा कितना स्कोर आ रहा है, दैट्स एनफ. आई गेस 70% भी अगर आपका पास हो रहा है ना, दैट इज मोर देन सफिशियंट टू गेट इट डन फॉर मोस्ट ऑफ द प्लेसेस. Got it, Ritik? Yes, sir. Got it. Anyone else, guys? First of all, good afternoon, sir. Sir, I need to ask, what language should we prefer for data structure? I'm only asking for data structure, not algorithm, sir. Because when we are doing data structure in Python, it is pretty easy because we are importing most of the thing. But similarly in Java or C++, it's not that much easy. So what do you prefer? What language should I use for data structure? Hi Anurag, good afternoon. Data structure ke liye language, theek hai. To acha, aapko kya lagta hai, matlab agar interview mein sorting koi list sort karna hoga, to aap l dot sort karke aa jaoge aur aapka selection ho jayega? No sir, that's why I'm asking you. Nahi na, to ye to common sense nahi re, ki wo bolenge, theek hai, language matter nahi karta. That's what I said in the first place, language matter nahi karta. What matters is what you know the thing. जैसे सी में लिखा जाता है वैसे जावा में भी लिखा जाता है, वैसे पाइथन में भी लिखा जाता है ना? लूप्स तो सेम ही है ना, कॉन्टेंट जो उनका जो बेस है, जो उनके जड़े हैं, वो तो सेम ही है. तो अगर सॉर्टिंग का कोड लिखना होगा तो जिस हिसाब से जावा में लिखोगे तुम, उस सेम तरीके से सी में भी लिख सकते हो. ऑलमोस्ट एवरीथिंग कैन बी डन इन एवरी अदर लैंग्वेज, 100% उसका वे होगा रेस्पेक्टिव टू DSA, ठीक है? जैसे मैंने अभी तक DSA सॉल्व किया है, मतलब रेयरली ही मैंने एनकाउंटर किया है कोई क्वेश्चन जहाँ पर मेरे को पाइथन को लीव करके किसी और लैंग्वेज पे जाना पड़ा. एंड क्वेश्चन टोटली वैलिड कि मतलब मैं बिल्ट इन यूज करूँ या ना करूँ. तो मोस्ट ऑफली इंटरव्यूज में बिल्ट इन यूज नहीं करना होता है, ठीक है? लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती हैं जहाँ पर बिना बिल्ट इन के काम होगा भी नहीं, जैसे क्यूज हो गए, जैसे DQ हो गया. तो आपको DQ इम्प्लीमेंट करने को नहीं बोला जाएगा. जैसे हीप हो गया ना, तो जावा में भी हीप की लाइब्रेरी होती है, सी में भी बिट स्लैश एसटीडी, सी प्लस प्लस में एच में हीप की लाइब्रेरी होती है, पाइथन में भी अपना हीप क्यूब का लाइब्रेरी है. तो वो आपको ऑप्शन देते हैं कि क्या तुम, मतलब एक्चुअली आप उनसे पूछते हो कि सर क्या मैं हीप इंप्लीमेंट करूँ खुद का, या वुड यू वांट मी टू जस्ट गेट द हीप. तो अगर उसको जज करना होगा कि भाई कि हीप को हीप आती है या नहीं आती, तो वो तुमसे बोलेगा कि हीप का कोड लिखो. तो आपको वो बेसिक आइडिया होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि हीप कैसे बनानी है, उसको हीप पे ऑपरेशन कैसे करना है. अगर मैं आपको बोलूँ कि मॉइस्चर का कोड लिखो, तो आपको एक्चुअल कोड, नॉट एनी डिपेंडेंसी लाइब्रेरी फ्रॉम स्क्रैच, यू शुड बी एबल टू राइट ईच एंड एवरीथिंग. Okay, sir. Most of the people always recommend us, like we have to do CP. It could be like we are doing it on CodeChef, CodeForces, TopCoder, etc. But what do you think that for Python developer or a guy who want to pursue data scientist as his career, what is the role of Kaggle? Because in Kaggle we are getting data that is already defined. Uh-huh. But in real life, the data are not refined. We are taking data from second party or third party. Uh-huh. It's rarely that we are getting it from first party until or unless we are not in Google. But Anurag, can you just turn your video on by any chance? I have a net key issue now. मतलब I want to make it more interactive. यार मेरे को वो नहीं चाहिए कि क्लास चल रही है, मैं यहाँ पे ज्ञान दे रहा हूँ, तुम लोग ज्ञान सुन रहे हो, बात करते हैं ना. अगर मतलब नेटवर्क इशू ना हो तो, by the way. It's not network issue, but can you wait for 2 minutes? Like I haven't dressed yet. सबसे एक एक करके बात करता हूँ यार. आई गेट इट, तुम लोग जिस प्लेस थे वो हम भी थे, आई अंडरस्टैंड. बट
दिस इज समथिंग एल्स यार, मतलब बार बार तुम्हें मिलेगा नहीं ना, कॉलेज इतना कर लिया है तुम्हारे लिए, लोगों को बुला रहा है कि थैंक्स टू केशव सर, वो इतने लोगों से कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, मतलब एक हफ्ते से बात कर रहे हैं और इतने लोगों को बुला के इंटरव्यू शेयर करें, और इसके बाद भी अगर तुम लोग यार ऐसे बात नहीं करोगे ना तो आई वुड फील रियली बैड. मैंने आप दोनों के दोनों वेबिनार देखे थे एंड आई फील रियली डिसअपॉइंटिंग यार, कि मतलब सौरभ बार बार बोल रहा है कि बात कर दो यार, पूछ लो यार, आप लोग कुछ पूछ ही नहीं रहे. Okay, sir, I'm ready. Hello, sir. So, what I am asking was like, on क्या कर? नहीं दिख रहा भाई तू? नहीं दिख रहे हो आप? Video off क्यों आ रहा है? Sir, his video is on. I think the angle is slightly tilted. Angle? अच्छा, मेरे को नहीं दिख रहा है. अच्छा हाँ, got it. What I was asking like on Kaggle, we get those data set that are clean already, okay? Like CSV files or something else. But in real life, mostly we doesn't get our data set, or even we get that data set, it is not clean. We are mostly we are taking our data from third party or second party, or rarely from first party. So what do you think is the role of Kaggle? बैंक ऑन ग्रो, मतलब बिल्कुल बिल्कुल सही चीज पे स्ट्राइक किया है तुमने, कि ऑब्वियसली सेइंग टू ऋत्विक राइट, कि डेटा साइंटिस्ट नॉट जस्ट मॉडल डॉट फिट एंड मॉडल डॉट प्रेडिक्ट राइट. अब कैगल में पहले से डेटा क्लीन पड़ा हुआ है, आपने क्या किया, आपने आइडेंटिफाई किया अच्छा ये 10 कॉलम में से 5 कॉलम मेरे क्या है आपके एक्स हैं और एक कॉलम मेरा वाई है, हाँ फीचर्स बोलते हैं ना, एक बाकी सारे फीचर्स हैं, एक मेरा टारगेट है, अब मेरा काम हो गया. अगर वही करना होता वो तो सिक्स स्टैंडर्ड के बच्चे को बोल दो वो भी लिख देगा, है ना, हमें उससे फर्क क्या रहेगा. तो दैट इज द थिंग, जो कैगल का जो डेटा मिल रहा है ना आपको रियल लाइफ में, वो डेटा आपको खुद बनाना पड़ता है, आपको रिसोर्स गैदरिंग करनी पड़ती है. दैट इज वेयर दिस वेब क्रॉलिंग कम्स इन टू द पिक्चर, मतलब आपको काफी सारे वेबसाइट से हिट मार के डेटा गैदर करोगे, फिर उसको क्लीन करोगे, आप अपने यूज केस के हिसाब से उसको मॉडिफाई करोगे, उसे फीचर इंजीनियरिंग अप्लाई करोगे एंड ट्राई टू आइडेंटिफाई कि कौन से कॉलम एक दूसरे से लिंक्ड हैं. And then you try to predict कि मतलब कौन सा कॉलम मेरा को टारगेट है, कौन सा लाइक फीचर्स है, ठीक है. बट या कैगल प्लेस अ गुड रोल, मतलब इट इज गुड फॉर प्रैक्टिस, इट इज गुड फॉर प्रैक्टिस, इट इज नॉट बैड और समथिंग, मतलब इट्स गुड फॉर लर्निंग. मतलब मैंने भी स्टार्ट किया था टाइटेनिक वाला एज कॉमन ML enthusiast beginner, हमने भी कर रखा है टाइटल टाइटेनिक और हाउस क्लोनिंग prediction. बट या आई फील कि मतलब दैट इज नॉट दैट मच यूजफुल, अगर आप वो करोगे तो उससे आपको ज्यादा कुछ अंडरस्टैंडिंग नहीं मिलेगी, आपको बस अप्लाई लेवल का अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा कि हाँ भाई ऐसा कुछ करते हैं तो इससे ऐसा कुछ होता है. When I was referring to machine learning algorithm, a senior of mine that is not in my college, he's another college, he suggested that I have to go through MIT's video. And another senior, which is from different college too, he suggested me that I should go for Andrew Ng's machine learning courses. So, what ML course I should prefer? Like Andrew Ng course of machine learning or MIT's? I मैंने तो दोनों ही नहीं देखे. मैं तो दोनों ही नहीं देखे, ठीक है. मेरा ऐसा है जैसे कि मैंने कहा मैं उतना like video देख के करने वाला हूँ नहीं, ठीक है. मेरे को लगता है कि यार अगर वो कर रहे हैं और मैं सेम कर दूंगा तो लर्निंग कहाँ है इसमें, ये तो वो जो कर रहा है मैं उसको फॉलो कर रहा हूँ, I'm just a copycat. That is not gonna benefit me. So, data cam करके एक साइट है, वहाँ पे काफी अच्छा उनका मटेरियल, लाइक दे गिव सम ओन डेटा सेट एंड दे ट्राई टू एक्सप्लेन, लाइक ट्राई टू बिल्ड अ लॉजिक कि डेटा आ रहा है उस पर कैसे प्रेडिक्ट करना है, पाइथन की चीजें कैसे यूज करते हो, पांडास की चीजें कैसे यूज कर सकते हो, तो आई लर्न इन दैट वे, ठीक है. बट या एंड्रू एनजी को ही बेस माना जाता है, मतलब एंड्रू एनजी पढ़ लोगे तो बिकॉज ही इज काइंड ऑफ फाउंडर की तरह उसको बोला जाता है यार, कि एंड्रू एनजी ने ही मशीन लर्निंग को फाउंड किया है, ठीक है. तो अगर तुमने मशीन लर्निंग स्टार्ट करनी है तो एंड्रू एनजी का कोर्स तुमको देखना ही देखना चाहिए. पहले वो ऑक्टेन में था, ठीक है, तो दैट्स वाई आई डिडंट स्टार्ट, दैट वाज द रीजन फॉर नॉट गोइंग फॉर दैट बिकॉज आई वांटेड टू डू इट इन पाइथन. बट अभी वो यूट्यूब पे पाइथन में भी है, सो यू कैन जस्ट गो एंड वॉच इट वंस, इट गोना डेफिनेटली बेनिफिट. आई वुड सजेस्ट कि दोनों ही देख ले यार, मतलब इवेंचुअली आपको देखना ही पड़ेगा, है ना. ऐसा है नहीं कि आपने एक बार देख लिया तो अब जिंदगी भर के लिए काम खत्म हो गया, राइट. यू हैव टू कीप ऑन कमिंग बैक टू बैक, राइट. तो एक बार इसका देखो, अगली बार उसका देखो, ऐसे करो, दैट इज हाउ यू शुड लर्न. तो इससे आपको मल्टीपल पर्सपेक्टिव मिलता है.
Sir, I was in dilemma because earlier I have purchased some courses from Coursera that was Python for everybody's specialization. When I was pursuing that course, what the problem I was finding, like I was just like to get, I was like intending to get my certificate. So mostly I was just skipping most of the thing. So after that specialization, I found that I haven't learned anything, literally anything. I have learned more things from Geeks for Geeks when I compare it from Coursera. So it sometimes create a dilemma that should we pursue any course, like any paid courses, because mostly when we are pursuing that courses, we are just intended to get our certificates rather than getting the knowledge. Right. No, I totally agreed. Yeah. Pehle bahut achhi baat, certificate ka importance mat do yaar, koi bhi. Koi nahi puchne wala tumko. कोई लाके दिखाने को नहीं बोलेंगे भाई सर्टिफिकेट दिखाओ मेरे को. लिंक्डइन पे शोकेस करने के लिए बहुत अच्छा लगता है कि भाई मेरे पास इतने सारे सर्टिफिकेट हैं, बट उसकी वैल्यू आई बिलीव ऑलमोस्ट जीरो ही है. स्किल्स मैटर करती है. अगर तुमने कोई सर्टिफिकेट लिखा है तो तुमको वो जस्टिफाई करना आना चाहिए. ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुमने लिखा तो है कि पाइथन फॉर एवरीबडी आती है, पाइथन का एनपीटीईएल का सर्टिफिकेट ले रखा है, बट एक्चुअली तुम्हें पाइथन आती नहीं. दैट इज लाइक वेरी एम्बैरेसिंग हो जाएगा. ठीक है, तो जैसा कि आपने कहा कि पेड कोर्स लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, तो यार आई बिलीव कि पहले रिसर्च कर लो अच्छे से कि जिस कोर्स को लेने जा रहे हो उसका करिकुलम कैसा है. अगर कोई और बंदा पहले से पढ़ रखा है उसने एंड इफ ही सजेस्ट इट इज गुड, देन इट इज गुड. जैसे अगर DSA में जिनको भी रेफरेंस चाहिए, गीक्स ऑफ गीक्स का DSA का सेल्फ टेस्ट कोर्स है जो आई गेस यश ने रेफर किया था, दैट इज वेरी गुड कोर्स. अगर आप डिसिप्लिनड हो, आप सेल्फ लर्न कर सकते हो, तो यू शुड बाय दैट कोर्स एंड फॉलो इट एंड यू विल बी लाइक प्रीटी मच गुड विद द DSA. एंड जैसा कि अनुराग आप बात कर रहे थे ना कि कोर्स पे पाइथन फॉर एवरीबडी पढ़ा, तो आप मेरे को ये बताओ क्या जो पाइथन में आपने पढ़ा वो पहले से आपको आता था या फिर क्या हुआ? पहले से आता होगा और आपको सेम चीज रिपीट हुई होगी. दैट इज व्हाट आई एम गेसिंग. व्हेन आई परस्यूड दैट कोर्स अर्लियर आई वाज लर्निंग जस्ट C++ और समवन सजेस्टेड मी दैट हे अनुराग यू शुड लर्न पाइथन बिकॉज़ पाइथन इज समथिंग दैट इज मोर ट्रेंडी इन कंपैरिजन टू C++. So I started to search out like what courses or what books I should prefer. So I was suggested like I need to try a book that is named Jed Shaw's book, that is a Python the Hard Way, and a MU course that is Python for Everybody, that is by Charles. So I pursued that course. I bought my course that was pretty like pricey, like it was not cheap course. Like I have to pay around 15,000 for that course. Wow. And after taking that course, what I get, like I haven't learned anything. I was reading my book simultaneously, but the book was teaching more than the courses. But when I talk to other, when I search, go through the profile, LinkedIn profile of other persons who are currently working in MNC, I found that this course was present in their profile in most of them. Like most of them has pursued this course. So I thought like this is going to be a good course, but why? What I feel personally that it wasn't good. I haven't learned anything. It teach me like what is beautiful, so JSON, XML, list, data structure, but All of these things was just limited. I haven't made a single project by that course. This was my work that I have faced. Okay, मतलब आपको fundamental understanding हो गई ना? मतलब आपने जब पढ़ा तो आपको basics पता चले ना कि BS4 के basics क्या हैं, pandas numpy के basics क्या हैं? तो वो तो pandas numpy were not included in that course. BS4 था. OS का होगा, OS होगा, sys का होगा, तो कुछ तो that. Isn't that a learning? मतलब वो तो आपने नया सीखा ना, वो आपको पहले से आता था? No sir, mostly I prefer to read books. Like I enjoy reading books a lot. So I was reading books. So I have मतलब when I was reading book because I had knowledge of C++. So it barely take me like 7 to 8 days to complete overall Python from that book. After but that videos take me around 6 months. And so I thought like I had learned a lot from that book in comparison to that course. So this created a dilemma for me. Now I don't think that I'm going to take any courses or any video courses. So this was the thing, like everybody say that this is good, Anurag, you should have to try it. But what Anurag feels like now, it's not good because sites like Coursera, Analytics Veda, they are all trying to just sell their courses. They are just selling the easy things, like they are making it too easy. Okay. So this is a dilemma what I am facing. Should I pursue like courses, video courses, or just book reading that I prefer the most? Yeah, तो आप ही ने तो आंसर दिया ना कि आपको courses से ज़्यादा books पसंद है, तो there's no मतलब doubt ही नहीं है ना, फिर तो courses books पे जाओ. वो तो depend करता है ना, जैसे Coursera और बाकी सारे sites में क्या होती है ना कि वो लोग basics ही बताते हैं, उनका purpose ही basics बताना है.
जैसे अब मेरे को जब मैं भी अभी जैंगो फॉर एवरीबडी स्पेशलाइजेशन कर रहा हूँ, तब मेरे को जैंगो तो मैं जैंगो पे काम कर रहा हूँ ठीक है, बट कुछ इंटरनल्स है जो मैं इंटरेक्ट ही नहीं करता, लेकिन वो इंटरनल्स मैं तभी मुझे उनका मतलब अवेयरनेस का पता कि ऐसा भी कुछ होता है जब मैं उन कोर्सेज पे जाता हूँ, जब मैं उन कोर्सेज को पढ़ता हूँ। बुक्स इसलिए मैं प्रेफर नहीं करता बिकॉज दैट इज वेरी लेंथी यार, मतलब वो काफी लंबा चलता है ठीक है। जैसे मेरा 6 हफ्ते का जो कोर्स है मेरा 6 दिन में खत्म हो जाता है ठीक है, क्योंकि मतलब जैसे तुम वो डिपेंड करता है कि तुम उसको पढ़ कैसे रहे हो ना। अगर वो 1 हफ्ते का जो कोर्स है उसमें वीडियो तो आधे आधे से 1 घंटे का ही है ना, और एक उसके बाद एक प्रोजेक्ट होता है छोटा सा जो करना होता है, तो उतना काफी है, वो बेसिक अंडरस्टैंडिंग होता है। फिर वो तुमको आगे यूज होगा जब तुम करोगे, जैसे अभी तुमने BS4 करा, अब कल को तुमको वेब कॉलिंग करनी पड़ेगी तो वो BS4 तुम्हें काम आएगा समझे। बाकी अगर तुम्हें लगता है कि तुम बुक्स से ज्यादा सीख रहे हो तो यू शुड डेफिनेटली गो फॉर बुक्स, बट वही बात है, हो सकता है कि बुक्स से तुमने 10 चीजें पढ़ी ठीक है, लेकिन वो 10 चीजें यूज में नहीं आई, तो वो तो फिर लगेगा यार मैंने पढ़ा तो बहुत कुछ, मैं कर कुछ नहीं रहा। जैसे अच्छा आपने अभी क्या बोला कि बुक में आपने क्या क्या पढ़ा है, अच्छा कौन से मॉड्यूल्स पे इंटरेक्ट किया वो बता दो मेरे को। सर किंटर, उसके बाद मैथ मॉड्यूल जो कि सब बेसिक है, और उसके बाद फिर टर हो गया हाँ नमपाई, अभी रिसेंटली जो काम कर रहा हूँ मैं पांडा पे, और SKLearn अभी सीखने की कोशिश कर रहा हूँ सर, बस ये 4 मॉड्यूल है। उसके बाद पाइथन टेक्स्ट टू स्पीक मॉड्यूल, फिर PDF मतलब पाइथन 4 जो PDF जो रीडर होता है सर वो, और फिर एक गूगल की ट्रांसलेशनल API। तो भाई इसमें पांडास को छोड़ के बाकी तेरा कोई मॉड्यूल कहीं भी जॉब में यूज ही नहीं होना, तो क्या फायदा पढ़ के उसे। मतलब SKLearn इज देयर, SKLearn इज देयर एक्सेप्शन। SKLearn अगर ML में जाओगे तो, पांडास डेटा एनालिसिस में जाओगे तो, अब अगर तुम ऐसे पाइथन डेवलपर बैकएंड डेवलपर ज्वाइन करते हो जैंगो में, तो ये सब की वैल्यू ऑलमोस्ट जीरो हो जाएगी, बिकॉज वो यूज में नहीं आएगा ना। टिकेंटर तो कहीं यूज नहीं आने वाला, मैंने टिकेंटर 2nd ईयर में या 3rd ईयर में किया था, अभी तक मेरे को दोबारा उसकी जरूरत नहीं पड़ी, 2 दिन पढ़ा था बस और अभी तक जरूरत नहीं पड़ी। तो इट्स लाइक दैट ठीक है, तो इट्स योर चॉइस कि यू वॉन्ट टू गैदर ऑल योर स्किल्स एंड कीप इट आइडल फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम, और यू वॉन्ट टू लर्न दैट थिंग वेन यू नीड इट ठीक है। तो मेरा और मेरे कुछ दोस्तों का सेकेंड वाला है कि हमें जब जरूरत पड़ती है तब हम उसको पढ़ते हैं, हम पहले से पढ़ के नहीं बैठे होते हैं कि भाई मैंने ये भी सीख लिया मैंने वो भी सीख लिया, और जब हमें पता है कि यार ये चीज आगे यूज होने वाली है तभी हम उसको पढ़ेंगे। जैसे आपको अगर श्योर है कि मैं ML में जाऊंगा ML में काम करूंगा तो आप SKLearn करो, तब आप पांडास करो ठीक है। टिकेंटर तब करो जब आपको पता है कि आप GUI पे कुछ काम करने वाले हो, जब तक आपकी GUI की रिक्वायरमेंट नहीं आती तो उसको पढ़ के क्या फायदा, राइट मतलब आई एम मेकिंग सेंस राइट, मतलब आई एम नॉट सेइंग आई एम राइट, और मतलब मैं जो कह रहा हूँ वो एकदम ब्रह्मा की लकीर है भाई यही करना है, आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट लॉजिक ठीक है। मेरा माइंड ऐसे वर्क करता है, तो मतलब मैंने 2 साल हो गए AWS, कई लोग फर्स्ट ईयर से ही स्टार्ट कर देते हैं, फाइनल ईयर में स्टार्ट करते हैं, मैंने AWS अभी 2 दिन पहले स्टार्ट किया है क्योंकि मेरे को रिक्वायरमेंट 2 दिन पहले आई है। मैंने जैंगो अभी तक नहीं किया, पाइथन मतलब किसी भी तो पाइथन बनने से बात कर ले वो बोलेंगे कि भाई जैंगो तो मैंने कर रखी है, जैंगो मेरे को कुछ आता है, मैंने जैंगो अभी 4 महीने पहले स्टार्ट किया है तब मेरे को रिक्वायरमेंट आई थी। तो इट्स लाइक दैट, मतलब आपको जब लगे कि यू शुड स्टार्ट देन यू शुड लर्न, अगर आपको लगता है कि नहीं यूज नहीं है तो मत करो। Why I started these learning these model was because someday before I tried to apply for some internship. They all were asking for different thing. Like someone was asking like, do you have to do CNN? Some was like, do open CV. There was like one requirement that you have to do R. You should know R. Another was like, you should know Java. So requirements for internship are really different, and none of them. Selected me, like I was rejected by around 12 internships, like even they didn't consider me for interview, but just seeing my resume they just like, hey Anurag, you aren't eligible for our internship because you don't know, someone was like, you don't know this, and like I was getting rejected. So I thought that for now I just need to mug up all the skills. I don't want to know advance in those skills, but I for getting internships are because we are going in ML field and here there is too much competition because everyone wants an experienced guy, and for getting those experience I need an internship, and for getting that internship because I am not from an elite institute. Yeah, matlab yaar wo to hai, elite institute ka myth to hai wo, theek hai matter karta hai ye, lekin aap agar projects bana loge na, आपने जो पढ़ रखा अगर ऐसे आप उसमें प्रोजेक्ट्स बना के रखोगे, आपकी स्किल्स अच्छी हैं,
तो सेलेक्ट करेंगे ना, आपको पता है ना कि उन्होंने क्यों सेलेक्ट नहीं किया। एंड जैसा कि आप बता रहे हो, तो जैसे आई रियली डाउट कि किसी जॉब डिस्क्रिप्शन में लिखा होगा कि एसक्यूएल आना चाहिए और टिकेंटर आना चाहिए, ऐसा तो नहीं होगा कहीं भी। तो या तो मतलब एक ट्रैक पकड़ो और उसी को फॉलो करो। जैसे अगर ML का कर रहे हो तो ML के स्किल्स पे फोकस करो, तो जो ML से फोकस करते हैं पांडा से फोकस करते हैं, मशीन लर्निंग एल्गोरिथम से फोकस करते हैं, SQL थोड़ा बहुत, Matplotlib डेटा विजुलाइजेशन पे, बस ये अगर ये तुमको आती है तो दे विल सेलेक्ट यू आउट। शो योर शोकेस योर प्रोफाइल ना, GitHub पे प्रोजेक्ट बनाओ, उनके रिक्रूटर्स को रीच करो। यार राम, थैंक यू फॉर योर क्वेश्चंस। इफ यू हैव एनी अदर फर्दर क्वेश्चंस, you can talk to sir on mail and linkedin also because the webinar's time ha yaar kafi lamba chal raha hai theek hai sorry nice to interrupt sir koi nahi koi I'm fine yaar mere ko acha laga aap logo ne baat kiya thanks anurag it was nice good discussion I hope other guys also benefited and baki log jinko lagta hai ki sabke samne baat nahi kar sakte aaram se connect karte hain baad mein Yeah, anyone who have questions, they can share it on mail. And I guess everybody is done with their questions. Achha. Sure. So on everyone's behalf, I would like to thank you, Mr. Vikas Tiwari, sir, for giving your precious time to us. And, your dedication and hard work is clearly visible as you are solving our doubts, listening to us so calmly and patiently. It was a very interesting, wonderful, and an informative session. It was an honor to have you here. Also, I would like to express my gratitude to the IIC President, Mr. Keshav Kumar Jha, sir, and our academic team, Dr. Neha Tyagi, ma'am. Also, Lakshita, ma'am, for providing us this platform, for giving us this great opportunity where we can all interact with our alumni. And yeah, lastly, I would like to thank all the participants for joining us and their cooperation with us throughout the webinar. Thank you all. Thank you, Mani. Thanks for the nice sign off. Thank you, Himani. Thank you, Vikas. That is a really motivational session with you. And I hope we will be going to be connected on LinkedIn as well. And our students, those who will be having some kind of doubts, they will be definitely interact with you on social platforms. Sure. Thank you, Lakshita, ma'am. Thank you, Keshav, sir, for having me for this webinar. I felt really great by sharing my thoughts to the team. And all the best, guys. Do well in your career. Thank you.